Hello students, I am Vaibhav Jain, working as assistant professor in Computer Science and Engineering Department at School of Engineering and Technology, Jagran Lakecity University, Bhopal. We are going to discuss very important topic of Computer Science and Engineering, which is known as Principles of Compiler Design. In this particular subject, we will read how the compiler design works, why we need compiler design, what are the different parsing techniques of compiler, what are the different kind of phases of compiler, and what is the code optimization techniques, and many other relevant subjects which are very important from the computer science and engineering's perspective. This topic is not only important from the perspective of theoretical exam, as well as this subject is very important from all the competitive exams related to computer science and engineering. So we are going to start this particular subject in very basics as well as in very advanced manner. But before going in advanced manner, we will start from the very basics of compiler design. So first thing is that, what is compiler, right? So compiler is nothing. Compiler is a translator which converts high-level language to low-level language. What is high-level language? High-level language is that language which is understandable by us. Like for example, C and C++, Java, all these are known as what? High-level language. So we used to write the code using these high-level language. Right? But what happens, computer doesn't understand these high-level language directly. Computer only understand one language, which is known as what? Low-level language or machine language. And that particular low-level language or machine language is in terms of binary language or 0 or 1. So computer only understand one language, which is the language of 0 and 1. But we do not understand that language. So what we used to do, we write the code in high-level language and then the compiler convert it or translate it into the low-level language or machine language or binary language or 0 and 1 language, right? So what is actually happening? Happening is that we want to make the computer understandable, but we do not understand the computer language and computer doesn't understand our language. That's why we need a compiler which convert our high-level language into low-level language, which is only understandable by the system, right? So compiler is a translator which converts high-level language to low-level language. Now the question is, how the compiler works? This is very important thing. How the compiler works? So compiler works, our structure of compiler has been shown on your screen. I hope you all are able to find that particular structure. Isme maine ek structure mention kiya hai, jisme na sirf compiler dikhaya hai, balki kuch aur software modules. Remember, compiler is a software. It's not a hardware, right? And it converts the high-level language to low-level language, right? So, maine isme compiler ke alawa kuch aur software modules dikhaye hai, jaise ki preprocessor dikhaya hai, assembler dikhaya hai, loader and linker dikhaya hai, right? इनपुट में क्या जा रहा है इस स्ट्रक्चर में हाई लेवल लैंग्वेज और आउटपुट में क्या आ रहा है लो लेवल लैंग्वेज और एग्जीक्यूटेबल कोड और मशीन कोड राइट सो अब बात आती है कि कंपाइलर के अलावा इन सारे मॉड्यूल्स की मैंने यहां पे मेंशन क्यों किया है तो मैं आपको बता देता हूं कि कंपाइलर के अलावा और भी सॉफ्टवेयर मॉड्यूल्स होते हैं जैसे कि प्री प्रोसेसर असेंबलर लोडर लिंकर इनका क्या-क्या काम होता है तो सबसे पहले बात आती है कि कंपाइलर सिर्फ अकेले काम नहीं करता है उसके कुछ सपोर्टिंग मॉड्यूल्स भी काम करते हैं जो मैंने स्क्रीन पर आपको दिखाए हुए हैं सबसे पहले आता है प्री प्रोसेसर प्री प्रोसेसर में इनपुट क्या जाता है हाई लेवल लैंग्वेज आउटपुट क्या आता है प्योर हाई लेवल लैंग्वेज अब क्वेश्चन आता है अभी तक मैं आपको बार-बार बोल रहा हूं कंपाइलर में इनपुट क्या जाता है हाई लेवल लैंग्वेज लेकिन स्क्रीन पे अभी आपको क्या दिख रहा है कंपाइलर में इनपुट क्या जा रहा है प्योर हाई लेवल लैंग्वेज क्वेश्चन आता है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हाई लेवल लैंग्वेज एंड प्योर हाई लेवल लैंग्वेज एंड व्हाट इज द वर्क ऑफ प्री प्रोसेसर देखिए जो भी हम इनपुट देते हैं राइट जो भी हम अपना कोड लिखते हैं हाई लेवल लैंग्वेज का यूज करके चाहे वो सी हो सी प्लस प्लस हो वो कहां से स्टार्ट होती है सबसे पहले उसमें होती है हेडर फाइल्स राइट उसके बाद होता है आपका वॉइड फंक्शन या जो भी आप फंक्शन यूज कर रहे हो राइट या मेन फंक्शन जो भी आप यूज कर रहे हो तो जो हेडर फाइल्स होती हैं उनको रिमूव करने के लिए हम यूज करते हैं प्री प्रोसेसर आर यू गेटिंग माय पॉइंट सो बिफोर गोइंग विद द यू नो कंपाइलर वी यूज प्री प्रोसेसर एंड प्री प्रोसेसर रिमूव्स ऑल द हेडर फाइल्स फ्रॉम आवर कोड और फ्रॉम आवर व्हाटएवर द यू नो इनपुट वी आर गिविंग एज अ हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम
राइट. सो प्री प्रोसेसर का काम होता है जितने भी हेडर फाइल्स इंक्लूड आईओ स्ट्रीम इन सभी को रिमूव करना. लेकिन ये रिमूव करता कैसे होगा, क्या ये सच में उसको रिमूव कर देता है? नो, ये उसके एक्सटेंशंस को रीडायरेक्ट कर जाता है. आपको पता है हेडर फाइल का क्या काम होता है, हेडर फाइल आर नथिंग, दे आर सम प्री डिफाइंड लाइब्रेरी विच आर ऑलरेडी मेंशन इन द सिस्टम्स और वट एवर द यू आर यूजिंग द ऑपरेटिंग सिस्टम्स, और उसमें रीडायरेक्ट हमें होना होता है थ्रू हैश इंक्लूड. तो ये जो प्री प्रोसेसर होता है ये उस हैश इंक्लूड को हटा के उस हेडर फाइल का जो एक्सटेंशन होता है उसको हमें रीडायरेक्ट कर जाता है. इस तरीके से हाई लेवल लैंग्वेज किस में कन्वर्ट हो जाती है, प्योर हाई लेवल लैंग्वेज में. सो प्री प्रोसेसर का काम होता है ऑल द प्री डिफाइंड हेडर फाइल्स दैट वी इंक्लूड इन द कोड, दे रिमूव ऑल द प्री डिफाइंड हेडर फाइल्स इन टर्म्स ऑफ प्योर हाई लेवल लैंग्वेज, राइट. सो कंपाइलर में अब इनपुट हाई लेवल लैंग्वेज नहीं जा रहा है, अब कंपाइलर में इनपुट क्या जा रहा है, प्योर हाई लेवल लैंग्वेज, राइट. नेक्स्ट थिंग इज व्हाट कंपाइलर डू, क्या कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज को किस में कन्वर्ट करता है? मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ, कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज को किस में कन्वर्ट करता है, लो लेवल लैंग्वेज में. लेकिन वो डायरेक्ट नहीं करता है, अभी इसमें एक ट्विस्ट है. कंपाइलर पहले हाई लेवल लैंग्वेज को किस में कन्वर्ट करता है, असेंबली लैंग्वेज में. अब क्वेश्चन आता है ये असेंबली लैंग्वेज कहाँ से आ गई, तो असेंबली लैंग्वेज इज नथिंग, इट इज अ इंटरमीडिएट लैंग्वेज इन बिटवीन हाई लेवल लैंग्वेज एंड लो लेवल लैंग्वेज. एक इंटरमीडिएट लैंग्वेज होती है जो सिस्टम डिपेंडेंट होती है, इट डिपेंड्स ऑन द हार्डवेयर प्लेटफॉर्म विच वी आर यूजिंग इन अवर सिस्टम, राइट. इट इज नॉट इंडिपेंडेंट, ये स्पेसिफिक सिस्टम के लिए डिपेंडेंट लैंग्वेज होती है जिसमें कंपाइलर आपका कन्वर्ट कर देता है. तो कंपाइलर ने प्योर हाई लेवल लैंग्वेज को किस में कन्वर्ट कर दिया, असेंबली लैंग्वेज में. असेंबली लैंग्वेज इनपुट बन के किस में जाएगी, असेंबलर में. एक और अगेन सॉफ्टवेयर मॉड्यूल आ चुका है असेंबलर, और असेंबलर फिर उसको किस में कन्वर्ट करेगा, मशीन कोड में या लो लेवल लैंग्वेज में या बाइनरी लैंग्वेज भी बोल सकते हैं. लेकिन ये जो मशीन कोड होगा ये अभी रीलोकेटेबल होगा. व्हाट इज रीलोकेटेबल, रीलोकेटेबल का मतलब होता है किसी भी पर्टिकुलर मेमोरी की किसी भी जगह पर यदि आपका कोड स्टोर है वो वहां से भी एग्जीक्यूट हो जाएगा. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? सो रीलोकेटेबल का मतलब होता है वी कैन लोकेट अवर कोड इन एनी ऑफ द स्पेसिफिक रीजन ऑफ अवर प्राइमरी मेमोरी. रैम में कहीं भी आपका कोड रखा होगा वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, इसको हम बोलते हैं रीलोकेटेबल. इसको हमें बनाना होता है एब्सोल्यूट मशीन कोड. रीलोकेटेबल से किस में बनाना होता है, एब्सोल्यूट मशीन कोड. तो लास्ट में दो और सॉफ्टवेयर मॉड्यूल्स होते हैं लोडर और लिंकर, ये इसको किस में कन्वर्ट कर देते हैं, एब्सोल्यूट मशीन कोड में, राइट. तो कंपाइलर सिर्फ अकेले काम नहीं करता है, उसके साथ साथ बहुत सारे सॉफ्टवेयर मॉड्यूल्स होते हैं जो काम करते हैं, प्री प्रोसेसर, कंपाइलर, असेंबलर, लोडर एंड लिंकर. उनसे जाके तब जाके हमारी हाई लेवल लैंग्वेज किस में कन्वर्ट होती है, लो लेवल लैंग्वेज या फिर मशीन कोड में. आई होप आपको ये बात समझ में आई हो. लेकिन अभी भी आपके मन में एक कन्फ्यूजन हो सकता है कि अभी दो मिनट पहले मैंने बोला था कि कंपाइलर इज द ट्रांसलेटर विच कन्वर्ट हाई लेवल लैंग्वेज टू लो लेवल लैंग्वेज, देन वाई ऑल दीज सॉफ्टवेयर मॉड्यूल्स आर नीडेड. दीज सॉफ्टवेयर मॉड्यूल्स आर नीडेड बिकॉज ऑफ प्री प्रोसेसिंग, बिकॉज ऑफ असेंबली लैंग्वेज, बिकॉज ऑफ लोडर एंड लिंकर. बट मैं आपको बता देता हूँ, जो स्टैंडर्ड कंपाइलर होता है GCC कंपाइलर, जो सबसे बाय डिफॉल्ट कंपाइलर हम यूज करते हैं GCC कंपाइलर, उसमें ये सारे के सारे मॉड्यूल प्री प्रोसेसर, असेंबलर, लोडर, लिंकर अलग से डिफाइन नहीं होते हैं, ये कंपाइलर के अंदर ही इनबिल्ट होते हैं. इसलिए हम इन जनरल बोल देते हैं कि कंपाइलर इज अ सॉफ्टवेयर मॉड्यूल विच कन्वर्ट द हाई लेवल लैंग्वेज टू लो लेवल लैंग्वेज. लेकिन यदि हम GCC कंपाइलर को छोड़ दें तो कंपाइलर का जो डिटेल्ड स्ट्रक्चर है वो आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहा है. कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज को डायरेक्ट मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट ना करके पहले किस में कन्वर्ट कर रहा है, असेंबली लैंग्वेज में. फिर असेंबली लैंग्वेज के बाद किसके पास जा रही है चीजें, असेंबलर के पास. असेंबलर उसको कन्वर्ट कर रहा है मशीन कोड में, मशीन कोड उसको कन्वर्ट कर रहा है एग्जीक्यूटिवल कोड में या एब्सोल्यूट मशीन कोड में या फिर बाइनरी लैंग्वेज, जो कि लैंग्वेज होती है 0 और 1 के फॉर्म में, जो सिर्फ सिस्टम द्वारा समझी जाती है, उसे हम नहीं समझ सकते हैं. दैट्स व्हाई वी नीड अ कंपाइलर इन ऑर्डर टू कन्वर्ट हाई लेवल लैंग्वेज टू लो लेवल लैंग्वेज. सो दिस इज अ स्ट्रक्चर ऑफ कंपाइलर, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फ्रॉम द कंपाइलर पॉइंट ऑफ व्यू, राइट. नाउ वी आर गोइंग टू मूव ऑन व्हाट फेजेस ऑफ कंपाइलर, वेरी अनदर इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ कंपाइलर डिजाइन, विच इज नॉन एज व्हाट फेजेस ऑफ कंपाइलर. कंपाइलर के अंदर 6 फेज होते हैं जो आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहे हैं. लेक्सिकल एनालिसिस, सिंटेक्स एनालिसिस, सेमेंटिक एनालिसिस, इंटरमीडिएट कोड जनरेशन, कोड ऑप्टिमाइजेशन एंड टारगेट कोड जनरेशन, राइट. तो सबसे पहले बात आती है कंपाइलर में हम करते क्या है. अगेन आई एम आस्किंग यू, व्हाट इज द वर्क ऑफ कंपाइलर. कंपाइलर कन्वर्ट हाई लेवल लैंग्वेज टू लो लेवल लैंग्वेज, बट हाई लेवल लैंग्वेज टू असेंबली लैंग्वेज इन टर्म्स व्हेन वी आर हैविंग अनदर सॉफ्टवेयर मॉड्यूल्स लाइक असेंबलर एज वेल एज
linker and loader. तो यहाँ पे मैंने input क्या दिखाया है compiler में जाते हुए high level language और output क्या दिखाया हुआ है मैंने assembly language, right? तो don't be confused, दोनों true हैं. Assembly language से low level में भी convert करता है, sorry high level language से low level में भी convert करता है compiler और high level language से assembly में भी convert करता है. यदि हम detail में देखें तो पहले assembly language आती है, उसके बाद low level language आती है और यदि हम general में देखें तो direct high level language से क्या मिल जाती है हमें, low level language, right? तो यहाँ पे मैंने compiler के 6 phase दिखाए हैं. अब हमने compiler को explore करना हम start कर रहे हैं. Compiler के अंदर 6 phases होते हैं, लेक्सिकल एनालिसिस, सिंटेक्स एनालिसिस, सेमेंटिक एनालिसिस, इंटरमीडिएट कोड जनरेशन, कोड ऑप्टिमाइजेशन, टारगेट कोड जनरेशन. ठीक है, आई होप आपको स्क्रीन पर वो 6 फेजेस दिख रहे होंगे. चलिए, वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम फर्स्ट फेज, जिसमें इनपुट क्या जाता है, हम इनपुट में क्या देते हैं कंपाइलर में, हाई लेवल लैंग्वेज. तो वो हाई लेवल लैंग्वेज सबसे पहले इनपुट बन के जाती है लेक्सिकल एनालिसिस के पास, राइट? उसमें आउटपुट में क्या मिलता है, इन स्ट्रीम्स ऑफ टोकन. अब आप अपने दिमाग में समझिए कि हम क्या करने जा रहे हैं. We are giving a code written in C, C++, Java to the lexical analyzer, right? Lexical analyzer will convert that particular code into a stream of tokens. अब बात आती है stream of tokens, means tokens क्या होते हैं? तो हम जो भी input देंगे, जैसे कि suppose हमने लिखा int a, एक मैंने code की line लिखी int a. जब ये lexical analyzer के अंदर जाएगी, तो इस int a के corresponding क्या generate हो जाएंगे? Tokens. अब ये क्या होते हैं tokens? कैसे जनरेट होते हैं, इसमें क्या क्या टोकन्स हम जनरेट करते हैं, ये सब मैं अभी आपको 2 मिनट बाद जब हम लेक्सिकल एनालाइजर पढ़ेंगे तो मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा. फिलहाल आप इतना याद रखिए, लेक्सिकल एनालिसिस में इनपुट क्या जाता है, हाई लेवल लैंग्वेज, और आउटपुट क्या मिलता है, स्ट्रीम ऑफ टोकन्स. वैसे टोकन्स इनपुट में आउटपुट में मिलते हैं, लेकिन बहुत सारे टोकन्स मिलते हैं, इसलिए मैं बोल देता हूँ स्ट्रीम ऑफ टोकन्स. स्ट्रीम ऑफ टोकन्स इनपुट बन के जाते हैं सिंटेक्स एनालिसिस, विच इज द सेकेंड फेज ऑफ कंपाइलर. सिंटेक्स एनालिसिस में जो हमें आउटपुट मिलता है उसको हम बोलते हैं पार्स ट्री. दोस्तों याद रखिए, सिंटेक्स एनालिसिस को पार्सर भी बोला जाता है. तो जब हमारा इनपुट जाता है स्ट्रीम ऑफ टोकन्स पार्सर्स में, तो हमें क्या आउटपुट मिलता है, पार्स ट्री. अब पार्स ट्री क्या होते हैं, ये भी हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे. पार्स ट्री इनपुट बन के जाते हैं नेक्स्ट फेज में, जिसको बोला जाता है सिमेंटिक एनालिसिस. सिमेंटिक एनालिसिस में भी हमें आउटपुट में क्या मिलेगा, पार्स ट्री. लेकिन इस पार्स ट्री में और सिंटेक्स एनालिसिस से प्राप्त हुए पार्स ट्री में एक ही अंतर होता है कि सिमेंटिक एनालिसिस का जो पार्स ट्री होता है आउटपुट का, वो सिमेंटिकली वेरीफाइड होता है. वॉट इज सिमेंटिकली वेरीफाइड? सिमेंटिकली वेरीफाइड का मतलब होता है इट इज वेदर इट इज मीनिंगफुल और नॉट, ये चेक किया जाता है सिमेंटिक एनालिसिस में. अगेन आई एम रिपीटिंग, सिमेंटिक एनालिसिस परफॉर्म्स द सिमेंटिकली मीनिंग इज वैलिड और नॉट, whether the parse tree which has been given by the syntax analysis, it is semantically verified or not. क्या वो meaningful है या नहीं, ये check किया जाता है semantic analysis में. तो हमें semantic analysis से output क्या मिला, parse tree. और parse tree कैसा, semantically verified parse tree, right? ये input बन के जाता है next phase में, जिसको हम बोलते हैं intermediate code generation. What is intermediate code generation? Intermediate code is nothing. It is a code which is executable at every platform where we are using our compiler, right? Suppose करिए मैंने एक system से intermediate code generate किया, तो वो किसी भी दूसरे system पे without compile हुए आगे के 2 phases perform कर सकता है. This is known as what, intermediate code. Intermediate code is a kind of platform independent code which can be execute at any machine, right? So they are having intermediate code. After that intermediate code, देखिए intermediate code बहुत सारे होते हैं, बट मैं जो यूज करने जा रहा हूँ दैट इज वेरी फेमस इंटरमीडिएट कोड, विच इज नॉन एज वॉट, थ्री एड्रेस कोड, राइट? तो इंटरमीडिएट कोड से हमें मिलेगा एक थ्री एड्रेस कोड. थ्री एड्रेस कोड इनपुट बन के जाएगा किसके पास, कोड ऑप्टिमाइजेशन के पास. अब कोड ऑप्टिमाइजेशन समझिए क्या होता है. कोड ऑप्टिमाइजेशन का काम होता है कोड की साइज को रिड्यूस करना, कोड को ऑप्टिमाइज करना, उसको बोलते हैं हम कोड ऑप्टिमाइजेशन. तो थ्री एड्रेस कोड को हम क्या करेंगे, ऑप्टिमाइज करेंगे और उसकी साइज को रिड्यूस करेंगे. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फेज विद द पर्सपेक्टिव ऑफ कंपाइलर. आफ्टर दैट वी विल गेट अ ऑप्टिमाइज्ड कोड, और ऑप्टिमाइज्ड कोड इनपुट बन के किस में जाएगा, टारगेट कोड में. और टारगेट कोड से मुझे फाइनली आउटपुट क्या मिलेगा, असेंबली लैंग्वेज, नॉट लो लेवल लैंग्वेज डायरेक्टली. फर्स्ट वी विल गैप, we will have assembly language. That assembly language will be given into the assembler. After assembler, we will get what, machine code. But that machine code will be relocatable. That will get into linker and loader. After linker and loader, we will get a low level language or machine language or binary language in terms of 0 and 1. So this is the working of all the phases of compiler which I have shown you. अब यहाँ पे एक बात आती है, मैंने left और right
दोनों जगह पर दो चीजें मेंशन करी है, सिंबल टेबल और एरर हैंडलर। आप देखिए हर फेज में इनपुट जा रहा है सिंबल टेबल से और जो आउटपुट आ रहा है हर फेज का वो जा रहा है एरर हैंडलर। तो दोस्तों समझिए व्हाट इज सिंबल टेबल एंड व्हाट इज एरर हैंडलर। सिंबल टेबल इज अ डेटा स्ट्रक्चर जिसमें बहुत सारी चीजें स्टोर होती हैं कि कौन सा पर्टिकुलर आइडेंटिफायर यूज हो रहा है, कौन सा पर्टिकुलर कीवर्ड यूज हो रहा है, कौन सी पर्टिकुलर ऑपरेटर यूज हो रहे हैं, ये सारी जानकारी कहाँ स्टोर होती है? सिंबल टेबल में। कंपाइलर का हर फेज सिंबल टेबल से इनपुट लेता है और कंपाइलर का हर फेज जहाँ भी एरर आता है किसी भी फेज में एरर हैंडलर को दे दिया जाता है। इसलिए आप जब भी कभी अपना C++ का कोड रन करते होंगे आप कई बार एरर देखते होंगे, कंपाइल टाइम एरर आ रहा है। ये कंपाइलर टाइम एरर कौन शो करता है आपको? एरर हैंडलर। इन 6 फेजेस में से जब भी आपके पास कहीं एरर आएगा तो आपको एक कंपाइलर जो आपका होगा वो एक कंपाइल एरर की नोटिफिकेशन आपको एरर हैंडलर के थ्रू शो कर देगा। इसीलिए हम कहते हैं कि वी आर हैविंग अ कंपाइल टाइम एरर इन द कोड। वंस द प्रोग्राम गेट सक्सेसफुली कंपाइल्ड इट गेट एग्जीक्यूटेड बट समटाइम इट मे बी पॉसिबल दैट इवन इट इज नॉट कंपाइल्ड। तो कंपाइल टाइम एरर हमें इसलिए शो होता है व्हेन एवर वी आर हैविंग एनी एरर ड्यूरिंग दिस 6 फेज, राइट? सो नाउ वी आर आई होप दिस पर्टिकुलर टॉपिक इज क्लियर टू यू व्हाट आर द वेरियस फेजेस ऑफ कंपाइलर। किसी को कोई डाउट है तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में जाके अपना डाउट मुझसे पूछ सकते हैं, राइट? सो वी आर हैविंग 6 फेजेस ऑफ कंपाइलर। नाउ वी आर गोइंग टू एनालाइज ईच एंड एवरी फेज इन डिटेल। हम लोग स्टार्ट करेंगे लेक्सिकल एनालाइजर से, मूव करेंगे सिंटेक्स एनालिसिस पर, पार्सर्स पर, सेमेंटिक एनालिसिस पर, इंटरमीडिएट कोड जनरेशन, कोड ऑप्टिमाइजेशन, टारगेट कोड जनरेशन। मैं आपको यहाँ पर यह भी बताना चाहता हूँ लेक्सिकल एनालिसिस तक जो आपका पूरा फेस होता है वो आपका यूनिट 1 कवर करता है एज पर अवर सिलेबस ऑफ यूनिवर्सिटी। लेक्सिकल एनालिसिस के बाद जो सिंटेक्स एनालिसिस होता है वो सेकेंड यूनिट में कवर होता है। ऑल द पार्सिंग टेक्निक्स, ऑल द पार्सिंग टेबल्स वो सेकेंड यूनिट में कवर होती हैं। कुछ पार्सिंग टेक्निक्स थर्ड यूनिट में कवर होती हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग। फोर्थ यूनिट इंटरमीडिएट कोड और कोड ऑप्टिमाइजेशन के बारे में होता है। फिफ्थ यूनिट डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंपाइलर, टारगेट कोड जनरेशन के बारे में होता है। इस प्रकार से आपका पूरा सिलेबस बना हुआ है। सो वी विल मूव विद एवरी पर्टिकुलर फेज इन डिटेल, राइट? सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद लेक्सिकल एनालिसिस। आई होप इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। बिफोर गोइंग विद लेक्सिकल एनालिसिस क्यों ना हम इन 6 फेजेस की वर्किंग मेथोडोलॉजी एक सिंपल से एग्जाम्पल के थ्रू देख लें। कैसे ये 6 फेज आपस में काम करते हैं, क्या होता है पार्स ट्री, क्या होता है सिमेंटिक एनालिसिस, एक छोटा सा क्विक एग्जाम्पल लेते हैं जिसके थ्रू इन 6 फेजेस की हम वर्किंग देख लेते हैं। देखिए मैंने आपको सामने मेंशन किया है, आपको मेरा पॉइंटर दिख रहा होगा। मैंने एक लाइन या एक स्टेटमेंट मेंशन करी है हमारे कोड की। ये किस में रिटन है? अभी हाई लेवल लैंग्वेज में। व्हाट इज हाई लेवल लैंग्वेज? द लैंग्वेज इन विच वी यूज टू राइट द प्रोग्राम, वेदर इट इज C, C++। ये लैंग्वेज किसके द्वारा नहीं समझी जाती है? कंप्यूटर के द्वारा। कंप्यूटर को सिर्फ एक लैंग्वेज समझ आती है, कौन सी? बाइनरी लैंग्वेज और 0 और 1 की लैंग्वेज, या मशीन लैंग्वेज या लो लेवल लैंग्वेज। वो मुझे नहीं आती है या हमें नहीं आती है, इसलिए हम किसका यूज करते हैं? हाई लेवल लैंग्वेज का। फिर कंपाइलर उसको किस में कन्वर्ट कर देता है? उस लो लेवल लैंग्वेज में, राइट? तो ये जो स्टेटमेंट लिखा है ये हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा गया है, मुझे इसको कंपाइलर के थ्रू किस में कन्वर्ट करना है? लो लेवल लैंग्वेज में। क्या वो डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाएगा? नो, 6 फेजेस से उसको गुजरना पड़ेगा। सबसे पहला जो फेज होता है वो होता है लेक्सिकल एनालिसिस। अब इस इनपुट को जब हम लेक्सिकल एनालिसिस में देंगे तो क्या होता है, ध्यान से देखिए। जैसे ही मैंने इसको लेक्सिकल एनालाइजर में दिया तो लेक्सिकल एनालाइजर का काम होता है इनपुट हाई लेवल लैंग्वेज को किसमें कन्वर्ट करना? स्ट्रीम्स ऑफ टोकन्स। और आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा मेरा कर्सर भी, आप ध्यान से देखिए। ID = ID + ID × ID, दिस इज द स्ट्रीम ऑफ टोकन। अब ये कैसे जनरेट हुई होगी? लेक्सिकल एनालाइजर ने ऐसा क्या किया होगा जिससे स्ट्रीम ऑफ टोकन जनरेट हुई है? ध्यान से देखिए, लेक्सिकल एनालाइजर का काम होता है जो भी हमें इनपुट दिया रहता है उससे सबसे पहले व्हाइट स्पेसेस को हटाना, जितने भी स्पेस होंगी। देखिए सपोज करो मैंने अपना जो कोड है C++ का वो 26 लाइनों में लिखा है, तो जब आप लेक्सिकल एनालाइजर को ये कोड देंगे तो वो एक लाइन में कन्वर्ट हो जाएगा। कैन यू बिलीव दिस? वो पूरा का पूरा कोड एक लाइन में कन्वर्ट हो जाएगा, जितनी भी स्पेस आपने दी होगी वो सब हट जाएंगी। तो लेक्सिकल एनालाइजर का पहला काम होता है वाइट स्पेस को रिमूव करना, राइट? सेकेंड काम होता है जितने भी कमेंट दिए हैं हमने अपने कोड में उसको रिमूव करना। तो देखिए एक कमेंट आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मैंने कमेंट सेक्शन में मेंशन किया है स्टेटमेंट। स्टेटमेंट एक कमेंट है जिसको रिमूव कर दिया जाएगा लेक्सिकल एनालिसिस में, राइट? तो लेक्सिकल एनालाइजर के दो काम, वाइट स्पेस को रिमूव करिए, राइट? और दूसरा काम कमेंट्स को रिमूव करिए। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम,
जितने भी आपको इनपुट दिया गया है उसको टोकन्स में कन्वर्ट करना, स्ट्रीम ऑफ टोकन्स को जनरेट करना। तो सबसे पहले मैंने क्या लिखा हुआ है, एक्स। एक्स क्या है? एक्स हमारी भाषा में इनपुट की बात करें, हाई लेवल लैंग्वेज की बात करें, तो एक वेरिएबल है। लेकिन जब ये सिंबल टेबल में मैच होने जाएगा तो वहां पे ये एक कहलाता है आइडेंटिफायर। तो एक्स वर्क्स, एवरी वेरिएबल वर्क्स एज अ आइडेंटिफायर। तो एक्स का जो टोकन जनरेट होके मिला वो क्या मिला हमें, आइडेंटिफायर इक्वस टू, इट इज अ असाइनमेंट ऑपरेटर। सिंबल टेबल में इसको एक ऑपरेटर के नाम से स्टोर किया गया है तो उसके इक्वस टू ही होगा। ए, ए अगेन वन वेरिएबल विच इज नॉन एज वॉट, आइडेंटिफायर इन टर्म्स ऑफ टोकन। बी, बी इज ऑल्सो आइडेंटिफायर। सी, सी इज ऑल्सो आइडेंटिफायर। तो ये देखिए आप, सारी वाइट स्पेस हट जाएंगी, राइट? सारे ऑपरेटर एज इट इज रहेंगे बट सारे वेरिएबल्स किस में कन्वर्ट हो चुके हैं, आइडेंटिफायर्स में। और स्टेटमेंट नाम का जो कमेंट था वो भी यहाँ हट चुका है, राइट? तो लेक्सिकल एनालाइजर ने क्या किया, हमारे इनपुट के करस्पॉन्डिंग एक स्ट्रीम ऑफ टोकन जनरेट करके दे दी। और इसने ये स्ट्रीम ऑफ टोकन जनरेट कैसे की होगी, यूजिंग रेगुलर एक्सप्रेशन। आपने ऑलरेडी टीओसी फॉर्मल लैंग्वेजेस ऑलरेडी पढ़ के रखा हुआ है, वहां पे एक टर्म्स था रेगुलर एक्सप्रेशन। तो लेक्सिकल एनालाइजर के साथ ढेर सारे रेगुलर एक्सप्रेशन स्टोर होते हैं। ये देखिए राइट साइड में आपको स्क्रीन पे जहां मेरा कर्सर मूव कर रहा है, ये एक रेगुलर एक्सप्रेशन है जो इस लेक्सिकल एनालाइजर के अंदर स्टोर होगा। उस रेगुलर एक्सप्रेशन की मदद से इस पर्टिकुलर लेक्सिकल एनालाइजर ने मेरे इनपुट को किस में कन्वर्ट कर दिया, इस स्ट्रीम ऑफ टोकन्स में। इससे मुझे क्या मिल चुका है, एक स्ट्रीम ऑफ टोकन मिल चुकी है इस पर्टिकुलर इनपुट के करस्पॉन्डिंग। ये इनपुट बन के जाएगी नेक्स्ट फेज में, जिसका नाम होता है लेक्सिकल एनालाइजर, सॉरी सिंटेक्स एनालाइजर। तो अब सिंटेक्स एनालाइजर में क्या जाएगा, ये स्ट्रीम ऑफ टोकन इनपुट में जाएगा। और सिंटेक्स एनालाइजर में आउटपुट में क्या मिलेगा, ऑलरेडी आई हैव टोल्ड यू सिंटेक्स एनालाइजर का आउटपुट होता है पार्स ट्री। और सिंटेक्स एनालाइजर को पार्सर भी बोला जाता है बिकॉज इट गिव द आउटपुट एज पार्स ट्री। तो अब ये स्ट्रीम ऑफ टोकन किस में कन्वर्ट हो जाएगी, पार्स ट्री में। लेकिन पार्स ट्री में कन्वर्ट करने के लिए सिंटेक्स एनालाइजर में इस स्ट्रीम ऑफ टोकन के साथ साथ एक और इनपुट जाता है जिसको हम बोलते हैं ग्रामर, ठीक है? अब बात आती है ग्रामर क्या होती है। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं। अभी मैं आपसे हिंदी भाषा में बात कर रहा हूं, दिस इज अ लैंग्वेज, राइट? व्हाट इज स्ट्रिंग, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू इन क्लास। स्ट्रिंग इज व्हाट, अ सिंगल वर्ड व्हिच आई एम टेलिंग, दिस इज नॉन एज वॉट स्ट्रिंग, राइट? कलेक्शन ऑफ स्ट्रिंग इज नॉन एज वॉट लैंग्वेज, राइट? वेन एवर आई यूज अ लॉट ऑफ स्ट्रिंग्स इट बिकम्स अ लैंग्वेज। बट वी हैव टू चेक वेदर दैट लैंग्वेज इज वैलिड और नॉट। क्या मैं जिस हिंदी भाषा में आपसे बात कर रहा हूँ आपको मेरी बात समझ में आ रही है, ये आप कैसे चेक करेंगे, हिंदी की ग्रामर को मेरी लैंग्वेज से वेरीफाई कराएंगे, राइट? यदि मैं उस ग्रामर के अकॉर्डिंग बात कर रहा हूँ तो यू आर गेटिंग टू अंडरस्टैंड माई लैंग्वेज, राइट? बट इफ आई एम नॉट फॉलोइंग द रूल्स ऑफ ग्रामर देन माई लैंग्वेज इज इनवैलिड। आर यू गेटिंग अ पॉइंट? इन द सेम मैनर यहाँ पे जो मैंने स्ट्रिंग या जो लैंग्वेज मैंशन की है एज ए इनपुट, सिंटेक्स एनालाइजर में जब वो जाएगी तो वहाँ पे ग्रामर के जो रूल्स हैं उसके अकॉर्डिंग उसकी वैलिडिटी चेक की जाएगी। यदि वो वैलिड होगी कब, जब उसका पार्स ट्री क्रिएट हो जाएगा। तो सिंटेक्स एनालाइजर में हमें आउटपुट क्या मिलता है, पार्स ट्री। और पार्स ट्री सिंपली नहीं बनेगा, पार्स ट्री कब बनेगा, हमें उसको एक ग्रामर के रूल से वेरीफाई करा के देखना पड़ेगा वेदर दैट स्ट्रिंग इज वैलिड और नॉट। क्या उस स्ट्रिंग के लिए कोई पार्स ट्री जनरेट हो रहा है, क्या किसी पार्स ट्री से वो पर्टिकुलर स्ट्रिंग ड्राइव हो रही है या नहीं, तब जाके हमें पता चलेगा कि एस दैट पर्टिकुलर स्ट्रिंग इज वैलिड और नॉट। सो वी आर गोइंग टू थिंग्स इन सिंटेक्स एनालाइजर, वन इज वॉट दैट स्ट्रीम ऑफ टोकन एज इनपुट, सेकेंड थिंग इज वॉट अ ग्रामर विच हैज बीन ऑलरेडी डिफाइंड इन द सिंटेक्स एनालाइजर एंड वी विल यूज दैट रूल्स ऑफ दैट पर्टिकुलर ग्रामर इन दिस पर्टिकुलर पार्सिंग टेक्निक, राइट? तो सिंटेक्स एनालाइजर में दो इनपुट, स्ट्रीम ऑफ टोकन एंड ग्रामर। इन दोनों इनपुट की मदद से हमें क्या मिलता है, एक पार्स ट्री। तो आपको दिख रहा होगा ये ग्रामर लिखी हुई है मेरी स्क्रीन पे, आप देख सकते हैं कर्सर में मूव कर रहा हूं उस ग्रामर पे। ये ग्रामर टोटल चार प्रोडक्शंस या चार प्रोडक्शन रूल्स को कंसिस्ट कर रही है। देखिए फर्स्ट लाइन को मैं एक प्रोडक्शन रूल बोलता हूँ, सेकेंड लाइन को मैं एक प्रोडक्शन रूल बोलता हूँ, थर्ड लाइन को मैं एक प्रोडक्शन रूल बोलता हूँ, फोर्थ लाइन को मैं एक प्रोडक्शन रूल बोलता हूँ। टोटल कितने प्रोडक्शन रूल्स इसमें मेंशन किए गए हैं, चार प्रोडक्शन रूल मेंशन किए गए। यदि मैं आपको ये डिटेल में पढ़ के सुनाऊं तो इट इज जस्ट लाइक दैट, स्टेटमेंट इम्प्लाई आइडेंटिफायर इक्वस टू एक्सप्रेशंस, राइट? एक्सप्रेशंस इम्प्लाई एक्सप्रेशंस प्लस टर्म ऑब्लिक टर्म, टर्म इम्प्लाई टर्म इनटू फैक्टर ऑब्लिक फैक्टर, फैक्टर इम्प्लाई आईडी। दीज आर फोर प्रोडक्शन रूल्स इन दिस ग्रामर हैज बीन मेंशन। ये प्रोडक्शन रूल्स इनपुट बन के जाएंगे सिंटेक्स एनालाइजर में, तब जाके मेरी इनपुट स्ट्रिंग का क्या जनरेट हो पाएगा, पार्स ट्री। अब हम स्टार्ट करते हैं पार्स ट्री बनाना, राइट?
सबसे पहले आपने उठाया पहला प्रोडक्शन, क्या है पहला प्रोडक्शन, एस जनरेट कर रहा है आई डी इक्वस टू ई, मैंने देखिए कर्सर को ध्यान से देखिए, मेरे कर्सर की मूवमेंट को देखिए, एस इक्वस टू आई डी इक्वस टू बीच में आएगा और फिर ई आएगा, राइट, एस ने क्या जनरेट किया, आई डी इक्वस टू ई, राइट। अब मुझे कौन सी स्ट्रिंग जनरेट करानी है, आई डी इक्वस टू आई डी प्लस आई डी इंटू आई डी, लेफ्ट से स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले मुझे क्या चाहिए आई डी, एस से आई डी ऑलरेडी मिल चुका है, क्या आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, फिर क्या चाहिए मुझे इक्वस टू, एस से ऑलरेडी इक्वस टू मिल चुका है, फिर मुझे क्या चाहिए आई डी, तो मेरे पास मिल क्या रहा है ई, राइट। अब इस ई को मुझे फिर से इन प्रोडक्शन रूल्स की मदद से एक्सप्लोर करना पड़ेगा, लेकिन बात आती है कौन सा प्रोडक्शन रूल हम सिलेक्ट करें कि हमें क्या मिल जाए आई डी, तो चलिए बताइए ई से आई डी कहाँ जनरेट हो रहा है, ई से आई डी डायरेक्टली कहीं भी जनरेट नहीं हो रहा है, ई से दो चीज़ें जनरेट हो रही हैं, ई प्लस टी और टी, राइट। क्या उठाना चाहिए मुझे आप बताइए, यदि मैं ई से टी उठाता हूँ और टी से एफ उठाता हूँ और एफ से आई डी उठाता हूँ, तो क्या मुझे ये आई डी मिल जाएगी, यस बिल्कुल मिल जाएगी, लेकिन फिर बाकी की चीज़ें मुझे नहीं मिल पाएंगी क्योंकि ये पार्ट ट्री यहीं पे टर्मिनेट हो जाएगा, तो मैं ई से टी ना उठाते हुए ई से क्या उठाऊंगा, ई प्लस टी, तो मैंने ई को कैसे एक्सप्लोर किया, ई इम्प्लाई ई प्लस टी, क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है, ई इम्प्लाई ई प्लस टी, मैंने सेकेंड प्रोडक्शन को उठाया और ई को एक्सप्लोर किया, अब मुझे ई से क्या मिलेगा टी, मैंने अब फिर से ई के दूसरे प्रोडक्शन को उठाया, ई से क्या मिला मुझे टी और टी से क्या मिला मुझे एफ, एफ से क्या मुझे मिला आई डी, तो ये आई डी यहाँ पे जनरेट हो चुकी है, अभी तक मेरे पास क्या क्या जनरेट हो चुका है, आई डी भी जनरेट हो चुका है, इक्वस टू जनरेट हो चुका है और ये वाली आई डी भी जनरेट हो चुकी है, फिर क्या है यहाँ पे प्लस, तो ये प्लस भी जनरेट हो चुका है, हमें लेफ्ट टू राइट स्कैन करना है, राइट, तो ये प्लस भी यहाँ पे जनरेट हो चुका है, फिर क्या बच रहा है यहाँ पे टी, अब टी के किस प्रोडक्शन रूल को हम यूज करें कि आई डी मिल जाए, तो टी में भी दो प्रोडक्शन रूल हैं, टी इंटू एफ एंड एफ, यदि हम डायरेक्ट एफ लेंगे और आई डी एफ को आई डी में कन्वर्ट कर देंगे तो ये ट्री यहीं पे टर्मिनेट हो जाएगा, मुझे आगे का नहीं मिल पाएगा, तो इसलिए मैं क्या करूंगा टी को किस प्रोडक्शन रूल से एक्सप्लोर करूंगा, टी इम्प्लाइड टी इंटू एफ, टी इम्प्लाइड टी मल्टीप्लाई बाय एफ, दिख रहा है आपको, अब टी को किस में कन्वर्ट किया एफ में इस प्रोडक्शन रूल की मदद से, फिर एफ को किस में कन्वर्ट किया आई डी में इस प्रोडक्शन रूल की मदद से, और फिर टी को किस में एक्सप्लोर किया एफ में और एफ को किस में एक्सप्लोर किया आई डी में, तब जाके मुझे देखिए अच्छे से लेफ्ट टू राइट स्कैन करिए, आई डी इक्वस टू आई डी प्लस आई डी इंटू आई डी, और यही तो मेरी इनपुट स्ट्रिंग थी, ये इस प्रकार से मुझे एक पार्स ट्री मिल गया और उस पार्स ट्री का ईल्ड, इसको क्या बोलते हैं ये जो जनरेट होकर आ रहा है ईल्ड बोलते हैं, ईल्ड ऑफ दिस पार्स ट्री इज नथिंग, इट इज इक्वल टू द इनपुट स्ट्रिंग और स्ट्रीम ऑफ टोकन विच हैव बीन गिवन एज अ इनपुट इन सिंटेक्स एनालाइजर, इसलिए मैं कह सकता हूँ मेरी ये स्ट्रिंग इस ग्रामर के सारे रूल्स को फॉलो कर रही है और इसके लिए एक क्या जनरेट होकर आ रहा है पार्स ट्री, दिस इज द आउटपुट ऑफ सिंटेक्स एनालाइजर, तो सिंटेक्स एनालाइजर ने क्या किया, सिंटेक्स एनालाइजर ने इनपुट स्ट्रिंग को स्ट्रीम ऑफ टोकन्स को कन्वर्ट करके किस में दे दिया पार्स ट्री में, और पार्स ट्री किस में इनपुट बन के जाएगा सिमेंटिक एनालाइजर में, सिमेंटिक एनालाइजर कुछ नहीं करेगा, इसकी सिमेंटिकली मीनिंग चेक करेगा वेदर दिस पार्स ट्री इज मीनिंगफुल और नॉट, इफ दिस इज मीनिंगफुल तो उसको बोला जाएगा पार्स ट्री विच इज सिमेंटिकली वेरीफाइड, तो टोटल तीन फेजेस मैंने आपको समझा दिए हैं, लेक्सिकल एनालाइजर, सिंटेक्स एनालाइजर एंड सिमेंटिक एनालाइजर, नेक्स्ट फेज आता है विच इज नॉन एज वॉट इंटरमीडिएट कोड जनरेशन, ये जो मुझे पार्स ट्री मिला था राइट, कौन सा पार्स ट्री, सिंटेक्स एनालाइजर का आउटपुट, नो सेमेंटिक एनालाइजर का आउटपुट, सेमेंटिक एनालाइजर में जो पार्स ट्री मिलता है वो सेमेंटिकली वेरीफाइड होता है, वो पार्स ट्री इनपुट बन के जाएगा किसमें, इंटरमीडिएट कोड जनरेशन में, इंटरमीडिएट कोड जनरेशन में क्या होगा अब ध्यान से देखिए, मेरी इनपुट स्ट्रिंग क्या थी, फिर से मैं मेरे कर्सर पे ध्यान दीजिए, इनपुट स्ट्रिंग थी x इक्वस टू ए प्लस बी इंटू सी, राइट, क्या मैं b इंटू सी को एक टेम्परेरी वेरिएबल में स्टोर करा सकता हूँ टी वन में, यस मैंने स्टोर करा दिया, ये देखिए मेरे कर्सर को टी वन इक्वस टू बी इंटू सी, यदि मैंने b इंटू सी को एक टेम्परेरी वेरिएबल t1 में स्टोर करा दिया राइट, तो a प्लस t1 इसको मैंने फिर एक टेम्परेरी वेरिएबल t2 में स्टोर करा दिया, t2 इक्वल टू a प्लस t1, कैसा कर सकता हूं मैं, यस और फिर उसके बाद x को मैंने किस में स्टोर करा दिया t2 में, तो ये मैंने क्या जनरेट कर दिया, एक थ्री एड्रेस इंटरमीडिएट कोड, क्या जनरेट किया मैंने, थ्री एड्रेस इंटरमीडिएट कोड, इंटरमीडिएट कोड कई प्रकार के होते हैं लेकिन हम जो इंटरमीडिएट कोड पढ़ने जा रहे हैं उसको क्या बोलते हैं, थ्री एड्रेस कोड, राइट, तो थ्री एड्रेस इंटरमीडिएट कोड की खासियत क्या होती है वो ध्यान से सुनिए, इस थ्री एड्रेस कोड में तीन से ज्यादा वेरिएबल यूज नहीं होते हैं किसी भी एक्सप्रेशन में,
यदि आप इनपुट देखें x इक्वल टू ए प्लस बी इंटू सी, कितने वेरिएबल यूज हो रहे हैं इस स्टेटमेंट में? टोटल 4 वेरिएबल यूज हो रहे हैं, x, a, b, c. लेकिन आप अच्छे से देखें 3 एड्रेस कोड में टोटल कितने वेरिएबल यूज हो रहे हैं हर लाइन में? 3, 3, 2. 3 से ज्यादा वेरिएबल किसी भी लाइन में यूज नहीं हो रहे हैं, इसलिए मैं इसको क्या बोलता हूँ, 3 एड्रेस कोड. इंटरमीडिएट कोड जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है. क्यों होता है, ध्यान से सुनिए. ये जो इंटरमीडिएट कोड के पहले जो चार, मतलब इंटरमीडिएट कोड को मिलाकर जो पहले के 4 फेजेस हैं, ये फेज सेम रहते हैं हर सिस्टम पर. ध्यान से सुनिए, ये चारों फेज कौन कौन से, लेक्सिकल एनालाइजर, सिंटेक्स एनालाइजर, सेमेंटिक एनालाइजर, इंटरमीडिएट कोड जनरेशन, ये 4 फेज सेम वर्किंग करते हैं. किसी भी कंपाइलर में आप ले लीजिए या किसी भी सिस्टम के कंपाइलर में इन फेजेस को मूव करा लीजिए, सेम वर्किंग रहती है. डिफरेंट कहाँ होता है इसके कोडिंग की, कोड ऑप्टिमाइजेशन फेज और टारगेट कोड जनरेशन में. यहाँ पे आपका कंपाइलर डिफरेंटली वर्क करता है, राइट? तो यदि मुझे एक नया कंपाइलर बनाना है तो मैं इन चारों फेज को सेम रख सकता हूँ. कौन कौन से, अगेन आई एम टेलिंग यू, कौन कौन से, सिंटेक्स एनालाइजर, सिमेंटिक एनालाइजर, लेक्सिकल एनालाइजर एंड इंटरमीडिएट कोड जनरेशन. ये चारों फेज सेम आउटपुट प्रोवाइड करेंगे हर सिस्टम पे. आउटपुट डिफरेंट कहाँ होता है, कोड ऑप्टिमाइजेशन एंड टारगेट कोड जनरेशन में. इसलिए हम कहते हैं इंटरमीडिएट कोड आपके कोड को क्या बनाता है, प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट. आप अपने कोड को, इंटरमीडिएट कोड को कहीं भी ले जाके एग्जीक्यूट कर सकते हो, लेकिन इंटरमीडिएट कोड के बाद हमें जो कोड ऑप्टिमाइजेशन फेस होता है वो हमेशा प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट होता है, राइट? तो इंटरमीडिएट कोड हमें मिला, इंटरमीडिएट कोड हमारा किस फॉर्म में मिला हमें, 3 एड्रेस कोड में. 3 एड्रेस कोड इनपुट बन के जाएगा कोड ऑप्टिमाइजेशन, विच इज द 5th फेज ऑफ कंपाइलर. और कोड ऑप्टिमाइजेशन क्या करेगा, इस इंटरमीडिएट कोड की साइज को रिड्यूस कर देगा. कोड ऑप्टिमाइजेशन क्या करेगा, इस इंटरमीडिएट कोड की साइज को रिड्यूस कर देगा, जिससे हमें टाइम भी कम लगेगा और मेमोरी भी कम लगेगी. दिस इज नॉन एज व्हाट, ऑप्टिमाइज्ड कोड, राइट? कैसे कम किया देखते हैं. एक्स इक्वल टू हमने यूज किया था t2. मेरे ख्याल से ये लाइन टोटल वेस्टेज थी. क्यों, यदि हम डायरेक्ट यहाँ x लिख देते, x इक्वल टू ए प्लस t1, तो क्या हमें t2 वेरिएबल लेना पड़ता? नो. तो हमने t2 वेरिएबल को खत्म करके सेकेंड लाइन को क्या, देखिए थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक है स्क्रीन पर, आपको यहाँ t2 दिख रहा है या t2 नहीं है, यहाँ मेरा कर्सर है ध्यान से देखिए, वहां पे है एक्स. मैंने t2 को खत्म करके डायरेक्ट क्या लिख दिया, x इक्वल टू ए प्लस t1. इस प्रकार से x इक्वल टू t2 तीसरी लाइन कम हो गई. इस लाइन का महत्व समझिए, एक लाइन रिड्यूस होने पे हमारी बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटी रिड्यूस हो जाएगी, राइट? तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी को इम्प्रूव करने के लिए हमने क्या किया, x इक्वल टू t2 असाइनमेंट को हटा के डायरेक्ट x में असाइन करा दिया ए प्लस t1. इसको बोलते हैं ऑप्टिमाइज्ड कोड, द कोड विद द रिड्यूस्ड साइज. दिस इज नॉन एज वॉट, कोड ऑप्टिमाइजेशन. कोड ऑप्टिमाइजेशन के बाद हमने देखा कि अब फाइनल फेज बच रहा है कंपाइलर का, विच इज नॉन एज वॉट, टारगेट कोड जनरेशन. और टारगेट कोड जनरेशन से मुझे आउटपुट क्या मिलेगा, कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज को किस में कन्वर्ट करता है, लो लेवल लैंग्वेज में. लेकिन लो लेवल लैंग्वेज के अलावा वो और किस में कन्वर्ट करता है, असेंबली लैंग्वेज में. इन जनरल लो लेवल लैंग्वेज में करता है, बट स्पेसिफिकली यदि हम बात करें तो असेंबली लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है. असेंबली लैंग्वेज कहाँ जाती है, असेंबलर में. असेंबलर से क्या मिलता है, मशीन कोड या लो लेवल लैंग्वेज. लेकिन ये कैसा होता है, रिलोकेटेबल. ये कहाँ जाएगा, लिंकर या लोडर में. वहां से मुझे आउटपुट क्या मिलेगा, एब्सोल्यूट मशीन कोड, एब्सोल्यूट लो लेवल लैंग्वेज या एब्सोल्यूट बाइनरी लैंग्वेज 0-1 के फॉर्म में. तो हमें आउटपुट में यहाँ पे कंपाइलर का क्या मिल रहा है, असेंबली लैंग्वेज. असेंबली लैंग्वेज एक ऐसी लैंग्वेज होती है जो हार्डवेयर पे डिपेंडेंट होती है, राइट? और ये इंटरमीडिएट लैंग्वेज होती है, ध्यान रखिए ये लो लेवल लैंग्वेज नहीं होती है, इट इज अ इंटरमीडिएट लैंग्वेज बिटवीन हाई लेवल लैंग्वेज टू लो लेवल लैंग्वेज, राइट? अब असेंबली लैंग्वेज क्या कहता है वो देखिए. हमारे पास कितने वेरिएबल थे इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में, ए, बी, सी एंड एक्स, टोटल 4 वेरिएबल थे. तो मैंने ए को स्टोर करा दिया R0 में, बी को स्टोर करा दिया R1 में, सी को स्टोर करा दिया R2 में. R0, R1, R2 रजिस्टर है, ठीक है? सबसे पहले ऑपरेटर क्या परफॉर्म होगा, ऑपरेशन मल्टीप्लाई. किस किस के बीच में मल्टीप्लाई होगा, ए और बी के बीच में, अच्छे से देखिए, सॉरी बी और सी के बीच में. मल्टीप्लिकेशन किस किस के बीच में हो रहा है, बी एंड सी. तो मैंने बी और सी किस में स्टोर है, बी स्टोर है R1 में और C स्टोर है R2 में. तो मैंने लिखा ऑपरेटर, ये असेंबली लैंग्वेज है पूरी जो आपको नीचे दिख रही है. मैंने लिखा मल इज अ ऑपरेटर, मल्टीप्लाई स्टैंड फॉर मल्टीप्लाई, राइट? तो मल्टीप्लाई R1 R2, मल्टीप्लाई क्या क्या करिए, R1 के कंटेंट, रजिस्टर R1 एंड रजिस्टर R2, इन दोनों के कंटेंट को क्या कीजिए, मल्टीप्लाई और स्टोर करा दीजिए R2 में. देखिए इस लाइन का मतलब फिर समझिए, मल्टीप्लाई R1 एंड R2 एंड स्टोर द रिजल्ट इन R2, मींस सी जो वेरिएबल है जहां स्टोर है वहां पे R2 में अब क्या रिजल्ट स्टोर हो जाएगा, बी इंटू सी, राइट? तो R2 में रिजल्ट को स्टोर करा दिया. अब R2 में जो रिजल्ट आया है, मतलब बी इंटू सी का रिजल्ट किस में स्टोर हो गया है, R2 में. इसमें क्या
प्लस करना है आपको ए, और ए कहाँ स्टोर है ध्यान से देखिए आर जीरो में। तो मैंने अगला क्या लिखा, एड आर जीरो एंड आर टू एंड स्टोर द रिजल्ट इन आर टू, राइट। अगेन आई एम टेलिंग यू कैसे पढ़ेंगे इस लाइन को, एड आर जीरो एंड आर टू एंड स्टोर द रिजल्ट इन आर टू। फिर उसके बाद है मूव आर टू इन टू एक्स, मतलब मैंने क्या किया आर टू के कंटेंट को किसमें मूव करा दिया, एक्स में। इस प्रकार से हमारा रिजल्ट आ जाएगा। तो देखिए इनपुट क्या मिला था, एक्स इक्व टू ए प्लस बी इंटू सी, और आउटपुट क्या मिला मुझे, असेंबली लैंग्वेज। दिस इज नॉन एज वॉट कन्वर्जन ऑफ हाई लेवल लैंग्वेज इन टू असेंबली लैंग्वेज विद द यूज ऑफ सिक्स फेजेज ऑफ कंपाइलर, लेक्सिकल एनालिसिस, सिंटेक्स एनालिसिस, सेमेंटिक एनालिसिस, इंटरमीडिएट कोड जनरेशन, कोड ऑप्टिमाइजेशन एंड टारगेट कोड जनरेशन। आई होप आपको फेजेज ऑफ कंपाइलर अब और डिटेल में समझ में आया होगा इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल के साथ, राइट। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हाउ द लेक्सिकल एनालाइजर वर्क, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, हाउ द लेक्सिकल एनालिसिस वर्क। एक एक फेज को डिटेल में देखेंगे, अभी मैंने आपको छह के छह फेज शॉर्टकट में बता दिए, अब एक एक फेज को हम डिटेल में देखेंगे। सबसे पहले बात आती है हाउ द लेक्सिकल एनालाइजर वर्क्स, राइट। लेक्सिकल एनालाइजर का काम क्या होता है आपसे पूछूंगा, बताइए। हाई लेवल लैंग्वेज को किसमें कन्वर्ट करेगा, जो इनपुट में हाई लेवल लैंग्वेज जाएगी उसको किसमें कन्वर्ट करेगा, जल्दी बताइए, स्ट्रीम ऑफ टोकन्स में कन्वर्ट करेगा, राइट। व्हाट इज टोकन, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू। देखिए पहले तो स्ट्रीम ऑफ टोकन्स क्या होती है वो मैं आपको कंपाइल कर एग्जीक्यूट करके बताता हूँ, राइट। सबसे पहले आपके सामने आपको अपने स्क्रीन पर, मेरा कर्सर आप ध्यान से देखते जाइएगा प्लीज, आपको स्क्रीन पर अभी क्या दिख रहा है, एक कोड लिखा हुआ दिख रहा है जो कि किस लैंग्वेज में लिखा हुआ है, हाई लेवल लैंग्वेज में, सी भी हो सकती है, सी प्लस प्लस भी हो सकती है, राइट। ये हाई लेवल लैंग्वेज किसको समझ में नहीं आती है, अपने कंपाइलर सिस्टम को समझ में नहीं आती है। सिस्टम सिर्फ एक लैंग्वेज समझता है, कौन सी लैंग्वेज, बाइनरी लैंग्वेज विच इज इन टर्म्स ऑफ जीरो एंड वन, मशीन लैंग्वेज और लो लेवल लैंग्वेज भी हम उसको बोलते हैं, तीनों चीज़ें बोलते हैं ध्यान रखिएगा, राइट। वो सिर्फ समझी जाती है कंप्यूटर के द्वारा, और ये जो लैंग्वेज है हाई लेवल लैंग्वेज, अब हम नहीं समझते हैं कंप्यूटर की लैंग्वेज, कि मैं आपको कुछ 0101 लिख के दे दूंगा क्या आप समझ जाएंगे, नो। तो हम नहीं समझते हैं बाइनरी लैंग्वेज, तो हम कौन सी लैंग्वेज यूज करते हैं, हाई लेवल लैंग्वेज। इसको कंपाइलर किस में ट्रांसलेट कर देता है, लो लेवल लैंग्वेज और बाइनरी लैंग्वेज में, राइट। तो ये जो हमारे सामने लिखा हुआ है कोड, ये हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा हुआ है, जब ये कंपाइलर के अंदर जाएगा तो सबसे पहले किसको फेस करेगा, लेक्सिकल एनालाइजर को, राइट। लेक्सिकल एनालाइजर इसको कन्वर्ट कर देगा स्ट्रीम ऑफ टोकन्स में। अब बात आती है कैसे कन्वर्ट करता है, देखिए क्या कोड लिखा हुआ है, इंट मैक्स एक्स कॉमा वाई, ठीक है, इंट एक्स कॉमा वाई फाइंड मैक्सिम, एक हमने इसमें कमेंट भी डाला हुआ है, फाइंड मैक्सिमम ऑफ एक्स एंड वाई। ये जो कोड लिखा हुआ है एक्स एंड वाई का एक मैक्स फंक्शन बनाया है जो एक्स एंड वाई का मैक्सिमम फाइंड आउट करके देगा, रिटर्न एक्स इज ग्रेटर देन वाई, ठीक है। तो ये क्या करेगा कि एक्स वाई से बड़ा है या नहीं ये मुझे फाइंड आउट करके देगा। तो कुल मिला के ये मुझे मैक्सिमम परफॉर्म करके देगा, दो नंबर्स का मैक्सिमम क्या है, राइट। इसको मुझे कन्वर्ट करना है लो लेवल लैंग्वेज में विद द हेल्प ऑफ कंपाइलर। सबसे पहला फेस आता है लेक्सिकल एनालाइजर। लेक्सिकल एनालाइजर का काम होता है ये जितने भी आपने इनपुट दिया है इसको स्ट्रीम ऑफ टोकन्स में कन्वर्ट करना या टोकन कन्वर्ट करना, राइट। तो लेक्सिकल एनालाइजर का काम होता है हर पर्टिकुलर वर्ड को वो ध्यान से क्या करेगा, स्कैन करना स्टार्ट करेगा, राइट। और उसके लिए इस पर्टिकुलर कोड का हर वर्ड एक लेक्सीम की तरह होता है। एक नया टर्म मैं यूज कर रहा हूँ, लेक्सीम। व्हाट इज लेक्सीम, लेक्सीम इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ लेक्सिकल एनालाइजर, राइट। लेक्सिकल एनालाइजर हर वर्ड को एज अ लेक्सीम ट्रीट करता है और उस लेक्सीम को किसमें कन्वर्ट करता है, टोकन्स में। ढेर सारी लेक्सीम्स हैं, उनके करस्पॉन्डिंग ढेर सारे टोकन्स जनरेट होंगे, इसलिए मैं क्या बोलता हूँ लेक्सिकल एनालाइजर मुझे आउटपुट में क्या देता है, स्ट्रीम ऑफ टोकन्स विच हैव बीन कन्वर्टेड फ्रॉम लेक्सीम्स टू टोकन्स, राइट। तो हर लेक्सीम के करस्पॉन्डिंग एक टोकन जनरेट करके मुझे दिया जाएगा। अब लेक्सिकल एनालाइजर के तीन काम, ये चीज मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, लेक्सिकल एनालाइजर के तीन काम, कौन कौन से तीन काम होते हैं। सबसे पहले व्हाइट स्पेस को रिमूव करना, जितनी व्हाइट स्पेस दिख रही है, ये देखिए ये एक व्हाइट स्पेस है इसको रिमूव कर देगा, ये एक व्हाइट स्पेस है इसको रिमूव कर देगा। और इतनी व्हाइट स्पेस को रिमूव करने के साथ साथ वो दूसरा काम करता है, दूसरा काम क्या होता है, जो भी आपके कमेंट होंगे उनको रिमूव कर देगा, ये कमेंट को भी रिमूव कर देगा। तीसरा इंपॉर्टेंट काम होता है हर लेक्सीम के करस्पॉन्डिंग एक टोकन जनरेट करना। टोकन कैसे जनरेट करेगा, विद द हेल्प ऑफ सिंबल टेबल। एक सिंबल टेबल मैंने आपको बताई थी फेजेस ऑफ कंपाइलर जब स्टार्ट कर रहा था, उस सिंबल टेबल में ये लिखा हुआ होगा कि ये इंट क्या है, ये मैक्स क्या है,
ये x क्या है, ये ब्रैकेट क्या है, सबसे पहले इंट देखेगा जब वो सिंबल टेबल में, तो इंट उसको दिखाई देगा एक कीवर्ड या आइडेंटिफायर, राइट। तो इंट इज अ आइडेंटिफायर, मैक्स इज अ आइडेंटिफायर, ये हर चीज के करस्पॉन्डिंग वो क्या है वो सिंबल टेबल में स्टोर है, तो ये उसको इसमें कन्वर्ट करता जाएगा, राइट। तो ये आइडेंटिफायर की तरह वर्क कर रहे हैं, ये कीवर्ड की तरह वर्क कर रहे हैं, ये किस चीज की तरह वर्क कर रहे हैं, सिंबल से टेबल से देखकर लेक्सिकल एनालाइजर उसके करस्पॉन्डिंग क्या जनरेट कर देगा, टोकन। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? जब ये टोकन जनरेट हो जाएगा तो ढेर सारे ऐसे टोकन्स हो जाएंगे और स्ट्रीम ऑफ टोकन्स हमें क्या मिल जाएगी एज अ आउटपुट। तो हम समझते हैं कि लेक्सिकल एनालाइजर कैसे काम करता है, राइट। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फर्स्ट लाइन से, इस कोड की फर्स्ट लाइन उठा लीजिए। क्या ली मैंने फर्स्ट लाइन? इंट मैक्स ब्रैकेट एक्स कॉमा वाई फिर क्लोज ब्रैकेट, राइट। मैंने फर्स्ट लाइन उठा ली। अब मुझे पता करना है इसमें से कौन कौन से टोकन जनरेट होंगे। चलिए वन बाय वन हम ट्राई करते हैं। सबसे पहले वो लेफ्ट से स्कैन करना स्टार्ट करेगा। जैसे ही वो लेफ्ट से स्कैन करना स्टार्ट करेगा, कौन? लेक्सिकल एनालाइजर। लेक्सिकल एनालाइजर जैसे ही लेफ्ट से स्कैन करना चालू करेगा तो वो देखेगा आई एन टी, और जैसे ही टी होगा उसके बाद उसको एक क्या मिल रही है, स्पेस। तो वो टी पर रुक जाएगा और आई से लेके टी तक जो भी चीज होगी उसको एक टोकन मानेगा। क्या बोला मैंने? लेक्सिकल एनालाइजर लेफ्ट टू राइट स्कैन करेगा, लेफ्ट से स्टार्ट करेगा, आई से स्टार्ट किया, जैसे ही उसको फर्स्ट स्पेस मिलेगी, राइट, उस पूरी चीज को वो एक टोकन मानेगा आई एन टी, और फाइंड आउट करेगा किसमें, सिंबल टेबल में ये इंट क्या है। सिंबल टेबल में उसको बोल दिया जाएगा ये इंट कुछ नहीं है, ये एक कीवर्ड है, राइट। उसके बाद जैसे वाइट स्पेस मिलेगा उसको रिमूव करेगा, फिर आगे काउंट करना स्टार्ट करेगा एम ए एक्स, जैसे ही उसको वाइट स्पेस मिलेगी रुक जाएगा, और फिर ये जो तीन चीजें मिली उसको, उसको भी एक क्या मानेगा, वो कीवर्ड या आइडेंटिफायर, और सिंबल टेबल में फाइंड आउट करेगा ये क्या है। उसके बाद फिर उसको मिलेगा वाइट स्पेस, उसको हटा देगा, वाइट स्पेस के बाद एक ब्रैकेट मिलेगा, फिर एक स्पेस मिलेगी, उसको रुक जाएगा और इस ब्रैकेट को फाइंड आउट करेगा ये क्या है, उसको मिलेगा एक ऑपरेटर, राइट। उसके बाद कहाँ आएगा, एक्स पर, फिर एक स्पेस मिलेगी, तो जितनी भी वाइट स्पेस है सबको रिमूव करता जाएगा। तो यदि मैं आपसे पूछूं इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में कितने टोकन्स हैं या इस पूरे कोड में कितने टोकन्स हैं, तो अपन लाइन से देखते हैं। सबसे पहले वन टोकन, आप मेरे कर्सर को प्लीज ध्यान से देखते जाइए, फिर दूसरा टोकन, एक तीसरा टोकन, चौथा टोकन, एक कॉमा भी एक टोकन है, पांचवा टोकन, छठवां टोकन, ठीक है। टोटल फर्स्ट लाइन में कितने टोकन मिले मुझे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13। ध्यान से देखिए इस पूरे स्टेटमेंट को जो कि मैंने एज अ कमेंट पास किया है, इसको वो टोकन नहीं मानेगा। लेक्सिकल एनालाइजर कमेंट्स को रिमूव कर देता है, वाइट स्पेस को रिमूव कर देता है, इनको वो टोकन नहीं मानता है, तो ये टोकन नहीं होगा। 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 and 25, इन सबको वो टोकन मानेगा। टोटल 25 टोकन्स आर देयर। लेक्सिकल एनालाइजर मुझे कितने टोकन जनरेट कर देगा इस कोड के करस्पॉन्डिंग, 25 टोकन्स। यदि आपको टोकन्स काउंट करना समझ में आए हो, तो मैंने आपके लिए एक और एग्जांपल यहाँ पे दे के रखा हुआ है, पहले आप खुद से ट्राई करिए, खुद से ट्राई करें इसमें कितने टोकन हो सकते हैं, बताइए। दो मिनट का समय लीजिए, खुद से ट्राई करने की कोशिश करिए। आई होप आपने ट्राई करना स्टार्ट कर दिया है। प्रिंट एफ नंबर वन सबसे पहले आया, उसको एक टोकन मानेगा, लेफ्ट ब्रेसेस उसको दूसरा टोकन मानेगा, फिर लिखा हुआ है डबल कॉलन, राइट। एक बात याद रखिए, डबल कॉलन में जो चीज़ लिखी हुई होती है वो पूरा एक टोकन मानी जाती है, उसको पूरा अलग से टोकन मानने की जरूरत नहीं होती है। इसलिए टोटल देखिए ध्यान से कितने टोकन होंगे, प्रिंट एफ पहला टोकन, लेफ्ट ब्रेसेस दूसरा टोकन, थर्ड ब्रेसेस जो होगा वो पूरा का पूरा टोकन, ये गलत मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए लिखा हुआ है, ये पूरा एक ही टोकन होगा, ठीक है। तो टोटल कितने टोकन होंगे ध्यान से देखिए, 1, 2, और ये पूरा एक ही टोकन होता है, तीसरा, ठीक है, थर्ड टोकन, फोर्थ टोकन, फाइव टोकन, टोटल 8 टोकन इसमें होंगे। इसमें बीच में आपको अलग अलग टोकन्स नहीं होंगे, ये पूरा एक टोकन माना गया जो मैंने यहाँ पे ब्रेस एक सर्कल ड्रॉ करके आपको दिखाया है, राइट। टोटल 8 टोकन्स आर देयर। इसकी प्लीज प्रैक्टिस करिए घर पर, कॉपी पेन लीजिए, खुद से टोकन काउंट करने की कोशिश करिए, वाइट स्पेस जहाँ आए वहाँ रुक जाइए, उसको एक टोकन मान के नाम दे दीजिए, लेकिन जब भी डबल कोड आए वो एक टोकन पूरा का पूरा, दोनों डबल कोड होंगे वो पूरे के पूरे एक टोकन काउंट किए जाएंगे, राइट। सो प्लीज try to count the tokens at your home, it may be given in exam also, how many tokens are present in this particular input statement, right. So token
फाइंड आउट करना किसका काम होता है, लेक्सिकल एनालाइजर को, कैसे फाइंड करता है वाइट स्पेस को रिमूव करके, और क्या क्या करेगा, जितने भी स्टेटमेंट्स होंगे एज अ कमेंट वो भी रिमूव कर दिए जाएंगे। थर्ड काम क्या करता है लेक्सिकल एनालाइजर, वो करता है कि सबको वन बाय वन वाइट स्पेस तक एक एक टोकन काउंट करता है और उसके करस्पॉन्डिंग स्ट्रीम ऑफ टोकन जनरेट करके देता है। मुझे उम्मीद है लेक्सिकल एनालाइजर आपको समझ में आया होगा। अब हम बढ़ते हैं सेकेंड फेज में। स्ट्रीम ऑफ टोकन जो है वो कंपाइलर के सेकेंड फेज में इनपुट बन के जाती है, जिसको क्या बोला जाता है, सिंटेक्स एनालाइजर। व्हाट इज सिंटेक्स एनालाइजर, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। सिंटेक्स एनालाइजर का काम होता है स्ट्रीम ऑफ टोकन्स को पार्स ट्री में कन्वर्ट करना विद द हेल्प ऑफ टू थिंग्स। फर्स्ट, स्ट्रीम ऑफ टोकन्स जो लेक्सिकल एनालाइजर से मुझे इनपुट में मिला था, सॉरी आउटपुट में मिला था, उसको एज ए इनपुट जाएगा किसमें, सिंटेक्स एनालाइजर में। और दूसरा, ग्रामर जो ऑलरेडी सिंटेक्स एनालाइजर के अंदर डिफाइन होती है। तो सिंटेक्स एनालाइजर में, मेरे कर्सर को ध्यान से देखिए, सिंटेक्स एनालाइजर में दो इनपुट मिलते हैं। फर्स्ट वन इज व्हाट, स्ट्रीम ऑफ टोकन्स जो कि हमें लेक्सिकल एनालाइजर से मिली है, दूसरा ग्रामर जो ऑलरेडी स्टोर होती है सिंटेक्स एनालाइजर में। इन दोनों इनपुट की मदद से सिंटेक्स एनालाइजर मुझे क्या जनरेट करके देते हैं, पार्स ट्री, राइट। तो मैंने ऑलरेडी आपको एक बेसिक्स, पार्स ट्री क्या होता है, ग्रामर क्या होती है, ऑलरेडी मैंने जब आपको मैं फेजेस ऑफ कंपाइलर में एक एग्जांपल के थ्रू समझा रहा था, वहां पे मैंने ऑलरेडी आपको बहुत सारी चीजें समझा दी थी। बट अपन फिर से स्टार्ट करते हैं, राइट। सबसे पहले बात आती है व्हाट इज ग्रामर, ग्रामर क्या होती है। ग्रामर का मतलब होता है VTPS। ग्रामर में चार चीजें होती हैं। ग्रामर इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ फोर टपल। वन इज नोन एज व्हाट, वेरिएबल वी। सेकेंड इज व्हाट, टर्मिनल टी। थर्ड इज व्हाट, प्रोडक्शन पी। फोर्थ इज व्हाट, स्टार्ट वेरिएबल एस। VTPS इन चार चीजों का कॉम्बिनेशन होती है ग्रामर, वेरिएबल, टर्मिनल, प्रोडक्शंस, स्टार्टिंग वेरिएबल, राइट। तो ये मैंने आपके सामने अच्छे से देखे, मेरा कर्सर जो मूव कर रहा है, एक ग्रामर लिखी हुई है, दिख रहा है आपको, ई इम्प्लाई ई प्लस ई ऑब्लिक ई इंटू ई ऑब्लिक आई डी, राइट। ये जो ग्रामर लिखी हुई है इसमें वेरिएबल क्या क्या है ध्यान से देखिए। जितने भी कैपिटल लेटर में वर्ड लिखे, सॉरी जो भी कैपिटल लेटर मेंशन है वो सब वेरिएबल हैं। बताइए कितने कैपिटल लेटर हैं, कैपिटल ई है, मेरे ख्याल से सिर्फ कैपिटल ई है, आपको और कुछ दिख रहा है, नो। तो टोटल कितने वेरिएबल हैं इस ग्रामर में, ओनली वन वेरिएबल इज देयर विच इज व्हाट, कैपिटल ई। सेकेंड वन इज व्हाट, टर्मिनल। टर्मिनल क्या होते हैं, वेरिएबल को छोड़ के जो भी चीजें बच रही हैं वो सब की सब क्या होती हैं, टर्मिनल। चलिए क्या क्या बच रहा है, प्लस बच रहा है, प्लस इज अ टर्मिनल, ठीक है। मल्टीप्लाई बच रहा है, मल्टीप्लाई इज अ टर्मिनल। आईडी बच रहा है, आईडी इज अ टर्मिनल। ऑल दीज थिंग्स आर टर्मिनल्स, और ये सब क्या होते हैं आपके, टर्मिनल्स, राइट। तो टर्मिनल्स में क्या आएंगे, जितने भी वेरिएबल को छोड़ के जो भी आपके सामने लेटर लिखे हुए हैं या जो भी सिंबल डिजिट्स बने हुए हैं वो सब किस में आ जाते हैं, टर्मिनल में, राइट। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट डिजिट्स, आई एम ओनली टॉकिंग अबाउट सिंबल्स, राइट। क्या क्या सिंबल बने हुए हैं आपके पास, प्लस, मल्टीप्लाई एंड आईडी, ये सब क्या कहलाएंगे आपके, टर्मिनल। फिर आता है प्रोडक्शन रूल्स या नंबर ऑफ प्रोडक्शंस। प्रोडक्शंस क्या होते हैं ये देखिए ध्यान से, ई क्या क्या प्रोड्यूस कर रहा है, ई प्लस ई प्रोड्यूस कर रहा है, राइट। और क्या प्रोड्यूस कर रहा है, ई इंटू ई, और क्या प्रोड्यूस कर रहा है, आईडी। तो ये जो ऑब्लिक लगा है इसको हम अलग अलग भी लिख सकते थे, ई इम्प्लाई ई प्लस ई, ई इम्प्लाई ई इंटू ई, ई इम्प्लाई आईडी, बट मैंने क्या किया, ऑब्लिक लगा के लिख दिया, राइट। तो टोटल कितने प्रोडक्शंस हैं इस ग्रामर में, ई क्या क्या प्रोड्यूस कर रहा है, ई प्लस ई वन, ई क्या प्रोड्यूस कर रहा है, ई इंटू ई सेकेंड, ई क्या प्रोड्यूस कर रहा है, आईडी थर्ड, राइट। तो ई कितनी चीजें प्रोड्यूस कर रहा है, तीन चीजें ई प्रोड्यूस कर रहा है, ई प्लस ई, ई इंटू ई और आईडी। तो टोटल कितने प्रोडक्शन रूल्स हैं, देर आर थ्री प्रोडक्शन रूल्स इन माई ग्रामर। एंड द लास्ट थिंग इज व्हाट, एस। एस क्या है, स्टार्टिंग वेरिएबल। ये बताइए ऐसा कौन सा वेरिएबल है, पहली बात तो ये बताइए कितने वेरिएबल है, ओनली वन वेरिएबल विच इज व्हाट, ई। तो अपनी ऑब्वियस सी बात है, एक वेरिएबल है तो स्टार्टिंग वेरिएबल भी क्या होगा, ई। यदि और भी वेरिएबल होते हैं यहाँ तो स्टार्टिंग वेरिएबल वो होता है जहां से ग्रामर स्टार्ट होती है, स्टार्ट कहां से हो रही है, कैपिटल ई से, तो स्टार्टिंग वेरिएबल क्या आ जाएगा, ई। सो ग्रामर इज अ कलेक्शन ऑफ फोर थिंग्स, VTPS, वेरिएबल, टर्मिनल, प्रोडक्शन रूल्स एंड स्टार्टिंग वेरिएबल, राइट। अब बात आती है, ग्रामर इनपुट बन के जाती है किसमें, सिंटेक्स एनालाइजर में, और इनपुट में और क्या जा रहा है, स्ट्रीम ऑफ टोकन्स, राइट। स्ट्रीम ऑफ टोकन्स इज नथिंग, वो भी अपने आप में एक स्ट्रिंग है जो जनरेट होके आई है, राइट। उस स्ट्रीम ऑफ टोकन्स की वैलिडिटी चेक की जाएगी सिंटेक्स एनालाइजर के थ्रू विद द हेल्प ऑफ ग्रामर, और क्या जनरेट किया जाएगा, एक पार्स ट्री, राइट। सबसे पहले हम देखते हैं क्या इस ग्रामर की मदद से ये स्ट्रिंग जो हमें जनरेट होके मिली है, आईडी प्लस आईडी इनटू आईडी, क्या इस ग्रामर की मदद से ये स्ट्रिंग ड्राइव हो सकती है। तो अपन स्टार्ट करते हैं, राइट। ग्रामर में कितने प्रोडक्शन रूल हैं, टोटल तीन।
E plus E, E into E, ID. तो हम ऐसा कौन सा production rule उठाएं जिससे मुझे ये particular चीज मिल जाए. तो चलिए start करते हैं. सबसे पहले मुझे क्या चाहिए है, ID string. ध्यान से सुनिए, मेरा cursor को आप ध्यान से देखिए. इस string को मुझे generate करना है इस grammar की मदद से. इस string को मुझे drive करना है इस grammar की मदद से. सबसे पहले मैं क्या करूँगा, grammar का rule चुनूँगा, जिस rule को मुझे select करना है इस string को generate करने के लिए. सबसे पहले मुझे क्या चाहिए, ID. तो क्या मैं डायरेक्ट उठा लूँ e imply id, लेकिन उसके बाद ये सारी चीज़ें कैसे मिलेंगी. जब मैंने e imply id उठा लिया, थर्ड प्रोडक्शन रूल यदि मैंने यूज कर लिया तो मुझे बाकी चीज़ें नहीं मिलेंगी. तो ये ऑप्शन कट हो गया है. अब मेरे पास बचे e plus e या e asterisk t. सबसे पहले मैं उठाता हूँ e plus e. मैंने उठाया e imply e plus e, राइट. सबसे पहला मुझे क्या चाहिए है, id. तो मैंने देखा e डायरेक्ट क्या प्रोड्यूस कर सकता है, थर्ड रूल की मदद से ID. मैंने लिख दिया E imply ID. बाकी सब मैंने as it is लिख दिया. क्या ID मुझे मिल चुका है? Yes. क्या plus मुझे मिल चुका है? Yes. अब मुझे क्या चाहिए है, ID. तो E का कौन सा production rule हम उठाएं जिससे मुझे ID मिल जाए. Again मैं ये उठा सकता हूँ third वाला, लेकिन फिर आगे रुक जाएगा, इसलिए मैं second वाला उठाऊंगा. तो E को मैंने कैसे explore किया, E into E. तो अब क्या मिल गया, ID plus E into E, राइट. अब मैंने E को किस में कन्वर्ट कर दिया, थर्ड प्रोडक्शन रूल की मदद से, ID में. तो मुझे क्या क्या मिल चुका है, ID plus ID into. मुझे इतनी चीज़ें मिल चुकी हैं, अब सिर्फ क्या चाहिए है, ID. तो E को हम डायरेक्टली किस में लिख देंगे, थर्ड प्रोडक्शन रूल की मदद से, ID. तो ID plus ID into ID. क्या मुझे बताइए इस ग्रामर की मदद से ये पर्टिकुलर स्ट्रिंग जनरेट हो रही है? यस. इसलिए हम कह सकते हैं दिस स्ट्रिंग इज वैलिड, दिस स्ट्रीम ऑफ टोकन्स इज वैलिड. और इसके करस्पॉन्डिंग हम क्या जनरेट कर सकते हैं, एक पार्स ट्री. अभी तक मैंने आपको ये नहीं बताया है पार्स ट्री क्या होता है, कैसे जनरेट होता है. अभी मैंने सिर्फ ये बताया इस ग्रामर की मदद से कैसे मैं स्ट्रीम ऑफ टोकन्स को वैलिड करार दूंगा, राइट. तो दिस स्ट्रीम ऑफ टोकन कैन बी ड्राइव विद द हेल्प ऑफ दिस ग्रामर, देयरफॉर वी कैन डेवलप अ पार्स ट्री फॉर दैट. लेकिन उससे पहले अभी मैंने ई का कौन सा प्रोडक्शन सबसे पहले यूज किया था, ई प्लस ई. आपका कन्फ्यूजन या डाउट हो सकता है, क्या सर हम इस वाले प्रोडक्शन से यूज स्टार्ट नहीं कर सकते हैं? बिल्कुल स्टार्ट कर सकते हैं. लेट्स सी क्या होता है. चलिए ये देखिए, अब मैंने सबसे पहले कौन सा प्रोडक्शन लिया है, ई जो लिया है उसमें सबसे पहले मैंने, देखिए अभी मैंने क्या लिया, ई प्लस ई. अब यदि मैं चाहूँ तो ई इंटू ई से भी मैं इसको स्टार्ट कर सकता हूँ, राइट. ये ध्यान से देखिए कैसे कर सकते हैं. ये देखिए, वन मोर थिंग आई वुड लाइक टू टेल यू डैट, अभी हमने क्या किया था, अभी हमने लेफ्ट से ड्राइव करना स्टार्ट किया था, राइट. सबसे पहले इस ई को ड्राइव किया आईडी, फिर इस ई जो राइट में बच रहा है, मतलब लेफ्ट में, लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल को हम एक्सप्लोर करना स्टार्ट कर रहे थे, इसलिए इस डेरिवेशन को क्या बोला जाता है, लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन. देखिए सबसे पहले ई, कैपिटल ई जो वेरिएबल मिल रहा है उसको एक्सप्लोर किया, राइट. अब इस एक्सप्रेशन में लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल क्या है, वेरिएबल कैपिटल लेटर, राइट. वेरिएबल क्या है, ये तो टर्मिनल है, ये भी टर्मिनल है, तो वेरिएबल क्या है, कैपिटल ई. फिर उसको एक्सप्लोर किया. अब फिर मुझे दो वेरिएबल मिले, तो फिर मैंने लेफ्ट मोस्ट को एक्सप्लोर किया. फिर मुझे ए मिला, तो लेफ्ट मोस्ट को एक्सप्लोर किया. तो ये जो लेफ्ट मोस्ट का एक्सप्लोरेशन होता है, इसको हम बोलते हैं लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन. हम एक और काम कर सकते हैं, हम राइट मोस्ट डेरिवेशन भी कर सकते हैं. हम इससे स्टार्ट ना करके इसको ड्राइव करें. तो ये देखिए, मैंने इसी पर्टिकुलर चीज़ का राइट मोस्ट डेरिवेशन परफॉर्म किया है, ई प्लस ई. सबसे पहले मैंने राइट मोस्ट को एक्सप्लोर किया. अब राइट मोस्ट को एक्सप्लोर कैसे कर सकते हैं, दो चीज़ों से उठा सकते हैं, या तो ई प्लस ई ले लें या ई इंटू ई ले लें. तो मुझे चाहिए क्या है राइट में, आईडी इंटू आईडी. तो मैंने क्या लिया, ई इंटू ई, मतलब सेकेंड प्रोडक्शन रूल का यूज़ किया, ई इंटू ई, राइट. फिर राइट मोस्ट क्या है, ई, उसको एक्सप्लोर किया आईडी, क्योंकि मुझे लास्ट में क्या चाहिए, आईडी, तो मैंने आईडी लिख दिया. फिर राइट मोस्ट उठाया ई, ई को मुझे आईडी और चाहिए, तो मैंने फिर आईडी लिख दिया. फिर राइट मोस्ट उठाया ई, ई का क्या किया मैंने, ई का मैंने सिंपल किया ई प्लस आईडी. तो ये क्या होता है, राइट मोस्ट डेरिवेशन, और ये क्या होता है, लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन. तो मैंने दोनों डेरिवेशन आपको परफॉर्म कराए, दिखाए कैसे इस ग्रामर की मदद से हम इस स्ट्रिंग को जनरेट कर सकते हैं. लेकिन अब मैंने आपसे अभी दो मिनट पहले बोला था, क्या हम ई प्लस ई से ही स्टार्ट करें, ई इंटू ई से स्टार्ट नहीं कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं. तो हमने अब डेरिवेशन जो स्टार्ट किया है, आपको मेरा कर्सर दिख रहा होगा, ये कहाँ से स्टार्ट किया है, ई इंटू ई, मतलब मैंने सेकंड प्रोडक्शन रूल को उठाया है. व्हाट इज सेकंड प्रोडक्शन रूल, ई इंटू ई, ई इंप्लाय ई इंटू ई, मैंने यहाँ से उठाया ई इंप्लाय ई इंटू ई. फिर मैंने एक्सप्लोर करना स्टार्ट किया. सबसे पहले मैंने लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन किया, तो लेफ्ट मोस्ट में लेफ्ट मोस्ट को एक्सप्लोर करते हैं. लेफ्ट मोस्ट ई को मैंने किया ई प्लस ई के फॉर्म में एक्सप्लोर, राइट, क्योंकि मुझे आईडी प्लस आईडी चाहिए. तो मैंने ई प्लस ई किया, इस ई को आईडी किया, इस ई को ई इंटू ई किया, इस तरीके से मैं इसको करता गया. दिस इज लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन, एंड ये उसी का ई इंटू ई का राइट मोस्ट डेरिवेशन है. तो ये देखिए, मैं दोनों
मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, जो भी मैं आपको डेरिवेशन समझा रहा हूँ, एक कॉपी पेन उठाइए, खुद करके देखिए कैसे हम प्रोडक्शन रूल की मदद से इस पर्टिकुलर स्ट्रिंग को जनरेट कर सकते हैं इस ग्रामर की मदद से, राइट। तो प्लीज़ लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन, राइट मोस्ट डेरिवेशन खुद से परफॉर्म करके देखिए। लेकिन अब मैं डायरेक्ट अपने मुद्दे की बात पे आता हूँ, बात पर आता हूँ, कैसे पार्ट ट्री जनरेट करना है। तो सबसे पहले मैं आता हूँ ई प्लस ई, इस वाले का मैं पार्ट ट्री यदि बनाना चाहूँ तो ई क्या जनरेट करके दे रहा है, ई इम्प्लाई ई प्लस ई। मैंने क्या किया, E इम्प्लाई E प्लस E, मैंने E क्या क्या प्रोड्यूस कर रहा है, E प्लस E, राइट। अब सबसे पहले मुझे इस स्ट्रिंग का क्या चाहिए है, ID। तो मैंने सबसे पहले क्या लिखा, E इम्प्लाई ID, मुझे ID मिल चुका है, ID भी मिल चुका है, प्लस भी मिल चुका है। फिर मैं लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल को फिर से एक्सप्लोर करना स्टार्ट करूंगा, E इम्प्लाई E इंटू E, और फिर ID मिला, तो ये जो पार्ट ट्री मिल के आया, राइट, दिस इज नोन एज व्हाट, पार्ट ट्री यूजिंग लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन, ठीक है। और फिर मुझे एक पार्ट ट्री मिला, अभी मैंने E प्लस E उठाया था, अब मैं इसी का लेफ्ट मोस्ट डेरिवेशन E इंटू E ले लूंगा, फिर मैं एक्सप्लोर करना स्टार्ट करूंगा। तो ध्यान से देखिए, एक स्ट्रिंग के लिए, राइट, मुझे कितने पार्ट ट्री मिल रहे हैं, एक ग्रामर के करस्पॉन्डिंग टोटल दो पार्ट ट्री मिल रहे हैं। जब भी मुझे किसी भी ग्रामर के लिए दो पार्ट, कोई भी ग्रामर दो पार्ट ट्री को जनरेट करती है, राइट, एक स्ट्रिंग के लिए दो पार्ट ट्री को यदि वो जनरेट करती है, दो डिफरेंट पार्ट ट्री एक स्ट्रिंग के लिए ग्रामर के द्वारा जनरेट किए जा रहे हैं, ऐसी ग्रामर को हम बोलते हैं एम्बिगियस ग्रामर। आप हेडिंग देख सकते हैं, सामने लिखी हुई है एम्बिगियस ग्रामर, फिर से सुन लीजिए। यदि हम एक ग्रामर से एक ही स्ट्रिंग के लिए दो डिफरेंट पार्ट ट्री जनरेट कर रहे हैं, ऐसी ग्रामर को बोला जाता है एम्बिगियस ग्रामर। और एम्बिगियस ग्रामर बिल्कुल भी अच्छी नहीं मानी जाती है, क्यों, क्योंकि इसके दो मायने निकल रहे हैं। क्या मायने निकल रहे हैं, देखिए ध्यान से देखिए, ये जो मुझे स्ट्रिंग दी गई है आई डी प्लस आई डी इंटू आई डी, इस चीज़ में मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि सबसे पहले मुझे किसको कैलकुलेट करना है, क्या मुझे आई डी प्लस आई डी को कैलकुलेट करना है या आई डी इंटू आई डी को कैलकुलेट करना है। इसलिए मेरे पास टोटल कितने पार्ट ट्री बन के आ रहे हैं, दो पार्ट ट्री, दोनों का रिजल्ट अलग अलग आएगा। कहने का मतलब, एक सिंपल सी बात सुनिए, ध्यान से सुनिए, यदि मैंने इस आई डी की कुछ वैल्यू असाइन करा दी, 1 + 2 × 3, क्या बोला मैंने, 1 + 2 × 3, एक रिजल्ट क्या आ सकता है इसका, 1 + 2 को पहले परफॉर्म कर लें तो 1 + 2 क्या हो गया, 3 × 3, 3 × 3, 9, एक रिजल्ट आ सकता है इसका 9। और यदि हम देखें 1 + 2 × 3, 2 × 3 क्या हो जाएगा, 6, पहले इसको सॉल्व कर लें, 2 × 3, 6, 6 + 1, 7, दो डिफरेंट रिजल्ट एक स्ट्रिंग से जनरेट हो रहे हैं, इसलिए इस ग्रामर की मदद से हमारे दो पार्ट ट्री यहाँ पे जनरेट हो रहे हैं। देयरफॉर दिस ग्रामर इज द एम्बिगुअस ग्रामर, ये ग्रामर अच्छी नहीं मानी जाती है। सो व्हाट इज एम्बिगुअस ग्रामर, एम्बिगुअस ग्रामर इज दैट ग्रामर विच प्रोड्यूस टू डिफरेंट मोर देन वन पार्ट ट्री फॉर द सेम स्ट्रिंग। अगेन आई एम टेलिंग यू, एम्बिगुअस ग्रामर इज अ ग्रामर विच प्रोड्यूस टू डिफरेंट या मोर देन वन पार्ट ट्री, राइट, मोर देन वन पार्ट ट्री यदि जनरेट हो रहे हैं सेम स्ट्रिंग के लिए, तो उस ग्रामर को हम क्या बोलेंगे, एम्बिगुअस ग्रामर, नॉट 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, जितने भी मोर देन वन पार्ट ट्री यदि जनरेट होते हैं किसी पर्टिकुलर ग्रामर के द्वारा किसी स्ट्रिंग के लिए, तो उसको बोला जाता है एम्बिगुअस ग्रामर, जो कि एक अच्छी चीज नहीं मानी जाती है, राइट। सो एम्बिगुअस ग्रामर आई थिंक आपको समझ में आ गई होगी। तो हमें जब भी हम पार्सिंग करते हैं तो हमें ध्यान रखना होता है कि मेरी जो ग्रामर है वो एम्बिगुअस नहीं होनी चाहिए, वो क्या होनी चाहिए, अनएम्बिगुअस होनी चाहिए, राइट। तो एम्बिगुअस ग्रामर हम कैसे चेक करेंगे, यदि मैंने आपको एक ग्रामर दी तो आप कैसे चेक करेंगे कि वो एम्बिगुअस है या नहीं, आप पार्ट ट्री बना के देखिएगा, यदि एक से ज्यादा पार्ट ट्री बन रहे हैं सेम स्ट्रिंग के लिए, तो हम कह सकते हैं वो ग्रामर क्या है, एम्बिगुअस ग्रामर। यहाँ पे मैंने आपके सामने कुछ ग्रामर के एग्जाम्पल दिए हुए हैं, टोटल 3 एग्जाम्पल दिए हुए हैं, ये तीनों ग्रामर हमें चेक करनी है क्या ये एम्बिगुअस है या नहीं। सबसे पहले तो मुझे ये बताइए, इस ग्रामर में टोटल कितने प्रोडक्शन रूल हैं, फर्स्ट ग्रामर में टोटल 3 प्रोडक्शन रूल हैं भैया, एस प्रोड्यूस ए एस, एस प्रोड्यूस एस ए, एस प्रोड्यूस ए, ऐसे ही इस, और इसमें वेरिएबल क्या क्या है, कैपिटल एस वेरिएबल है, टर्मिनल क्या है, स्मॉल ए टर्मिनल है, राइट, आपको पता होना चाहिए ग्रामर इज अ कलेक्शन ऑफ 4 थिंग, VTPS, वेरिएबल, टर्मिनल, प्रोडक्शन रूल एंड स्टार्टिंग वेरिएबल। स्टार्टिंग वेरिएबल क्या है, कैपिटल एस। उसी प्रकार से इस ग्रामर में, सेकंड ग्रामर में आप मेरा कर्सर ध्यान से देखिए, टोटल कितने प्रोडक्शन रूल है, 3, 1, 2, 3, राइट। एस क्या क्या प्रोड्यूस कर रहा है, स्मॉल ए, कैपिटल एस, बी एस। इसमें टर्मिनल क्या क्या है, स्मॉल ए, स्मॉल बी, टर्मिनल है, कैपिटल एस वेरिएबल है, और एक और इसमें चीज आ रही है एप्सिलॉन, एप्सिलॉन भी एक क्या होगा, टर्मिनल होगा, राइट। एप्सिलॉन का मतलब होता है एस प्रोड्यूस नथिंग। ऐसे ही तीसरी ग्रामर मुझे दी गई है, आर प्रोड्यूस आर प्लस आर, आर इंटू आर, आर रेस्ट्रिक्ट ए बी सी। इसमें टर्मिनल क्या क्या है, ए बी सी, और क्या है टर्मिनल इसमें, जल्दी से बताइए, इसमें टर्मिनल है प्लस,
राइट, और उसके अलावा बाकी सब क्या है, वेरिएबल, राइट। तो आप मुझे बताइए क्या ये ग्रामर एम्बिगियस है या नहीं, कैसे चेक करेंगे ये ग्रामर एम्बिगियस है? यदि इस ग्रामर से किसी पर्टिकुलर स्ट्रिंग के लिए, मैंने एक स्ट्रिंग भी ले ली w इक्वल्स टू ए ए, राइट, ये स्ट्रिंग इस ग्रामर से जनरेट होके आ रही है, राइट, ये चीज पक्का श्योर है, फाइन, ठीक है। लेकिन क्या इस स्ट्रिंग के लिए इसी ग्रामर का यूज करके दो डिफरेंट पार्स ट्री बनाए जा सकते हैं? बिल्कुल बनाए जा सकते हैं, ध्यान से देखिए। सबसे पहले मैंने ये प्रोडक्शन रूल लिया, एस इम्प्लाई ए इंटू एस, एस इम्प्लाई ए ए एंड एस मैंने लिया, और एस से क्या प्रोड्यूस कर दिया, ए ए। क्या ये स्ट्रिंग जनरेट हो गई? बिल्कुल हो गई। फिर मैंने अब की बार दूसरा प्रोडक्शन रूल लिया, एस इम्प्लाई एस एंड ए, और एस से क्या जनरेट कर दिया, ए। देखिए दो डिफरेंट पार्स ट्री मिल रहे हैं फॉर अ सेम स्ट्रिंग विद द हेल्प ऑफ दिस ग्रामर, देयरफॉर दिस ग्रामर इज अ एम्बिगियस ग्रामर। इसी प्रकार से दूसरी ग्रामर में भी देखिए दो डिफरेंट पार्स ट्री मिल रहे हैं एक स्ट्रिंग के लिए। मैंने एक स्ट्रिंग जनरेट करी इस वाली ग्रामर से, ए बी ए बी। देखिए ये स्ट्रिंग आती कैसे है, ध्यान से देखिए। यदि हम एस की जगह एप्सिलॉन रखें तो सबसे पहले स्ट्रिंग क्या मिलेगी, ए बी मिलेगी या नहीं बताइए। आप ड्राइव करके भी देख लीजिए इसको, सबसे पहले मुझे क्या स्ट्रिंग मिलेगी आपको, सबसे पहले यदि मैंने एस की जगह एप्सिलॉन रखा, क्योंकि एस का थर्ड प्रोडक्शन रूल क्या है, एप्सिलॉन, तो एस से क्या मिलेगा मुझे, ए बी, राइट। यदि यहाँ मैंने एप्सिलॉन रखा तो एस से क्या मुझे मिलेगा, बी ए। यदि मैंने यहाँ पे एप्सिलॉन नहीं रखा और मैंने इसकी जगह फिर से क्या लिख दिया, ए एस बी एस, इस एस को एक्सप्लोर कर दिया, ए एस बी एस, तो मुझे एक बी मिलेगा, यहाँ से भी बी मिलेगा। तो ये जो स्ट्रिंग है कहीं ना कहीं ये इसी ग्रामर से जनरेट हुई है। बस इस चीज़ को वेरीफाई करने के लिए मुझे इसका क्या बनाना पड़ेगा, पार्स ट्री। और यदि एक ग्रामर एक ही स्ट्रिंग के लिए मोर देन वन पार्स ट्री जनरेट करती है तो उस ग्रामर को हम क्या बोलते हैं, एम्बिगियस ग्रामर। आपके सामने बोर्ड पर जितनी भी ग्रामर लिखी हुई है तीनों की तीनों क्या है, एम्बिगियस ग्रामर है। और आपके लिए दो ग्रामर को तो मैंने पार्स ट्री बना के दे दिया है, दो पार्स ट्री बन रहे हैं दोनों ग्रामर के लिए, या तीन भी बन सकते हैं, चार भी बन सकते हैं, मोर देन वन बने वो ग्रामर क्या हो जाएगी, एम्बिगियस ग्रामर। लेकिन तीसरी ग्रामर के लिए मैंने पार्स ट्री नहीं बनाए हैं, आपका होमवर्क है, आपको चेक करना है क्या इस ग्रामर को हम एम्बिगियस बोलेंगे या नहीं, ये चीज आपको यहाँ पर चेक करनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आई थिंक आपको एम्बिगियस ग्रामर समझ में आ गई होगी। तो पार्सिंग टेक्निक की हम बात कर रहे थे, हम सिंटेक्स एनालाइजर पे थे, हम लेक्सिकल एनालाइजर से स्ट्रीम ऑफ टोकन जनरेट कर चुके थे, सिंटेक्स एनालाइजर में पार्सर्स का यूज करके हमें पार्स ट्री बनाना था। तो हम पार्स ट्री में एक चीज यूज करते थे ग्रामर, उस ग्रामर को लेके हमने इतनी सारी बात यहाँ पे कर डाली। ग्रामर दो टाइप की होती है, एम्बिगियस ग्रामर या अनएम्बिगियस ग्रामर, राइट। हमने एम्बिगियस ग्रामर देखी, एम्बिगियस ग्रामर वो ग्रामर होती है जिसमें एक ही पर्टिकुलर स्ट्रिंग के लिए मोर देन वन पार्स ट्री जनरेट होके आ रहे हैं, उस ग्रामर को क्या बोला जाता है, एम्बिगियस ग्रामर। जब भी हम पार्स ट्री बनाते हैं हमारे पास हमेशा अनएम्बिगियस ग्रामर होनी चाहिए। तो अब यहाँ जरूरत पड़ेगी एम्बिगियस ग्रामर को हमें क्या बनाना पड़ेगा, अनएम्बिगियस ग्रामर। तो अब हम नेक्स्ट जो स्लाइड में जाने देख रहे हैं कि कैसे एम्बिगियस ग्रामर को अनएम्बिगियस ग्रामर बनाएंगे, राइट। सबसे पहले मैं फिर से आपको कुछ चीज़ समझाना चाहता हूँ। आपके सामने एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है, ये तीसरी ग्रामर मैंने ले ली, राइट, ये आप लोग खुद से पता करेंगे एम्बिगियस है या नहीं, वेरी गुड, चलिए खुद से पता करिए, ये आपका होमवर्क है। अब मैंने आपके सामने एक स्टेटमेंट लिखा, ए प्लस बी इंटू सी, राइट। अब मुझे ये बताइए इस ग्रामर में, इस लाइन में, राइट, ए प्लस बी इंटू सी में पहले क्या चीज़ सॉल्व होगी, राइट, क्या ये ब्रैकेट ऐसे लगाए जाएंगे, क्या ये ब्रैकेट ऐसे लगाए जाएंगे, इन सब चीज़ों की वजह से हम कहते हैं कि हमारी जो ग्रामर है वो क्या है, एम्बिगियस है। हमें ये कंफर्म नहीं है कि इसमें पहले कौन सी चीज़ सॉल्व होगी, राइट, इसलिए हम बोलते हैं कि मोर देन वन पार्स ट्री जनरेट होके हमें मिल रहे हैं, इसलिए हम बोलते हैं ग्रामर को एम्बिगियस और नॉन एम्बिगियस, राइट। चलिए अब मैंने आपके सामने एक ग्रामर लिखी हुई है, क्या आपको मेरी ग्रामर दिख रही है, बताइए क्या है मेरी ग्रामर, कितने प्रोडक्शन रूल्स हैं उस ग्रामर में, ध्यान से देखिए मेरा कर्सर कहाँ मूव कर रहा है। देर आर टोटल थ्री प्रोडक्शन रूल, वन इज वॉट, ई इम्प्लाई ई प्लस सी, सेकेंड इज वॉट, ई इम्प्लाई ई इन टू ई, थर्ड इज वॉट, ई इम्प्लाई आई डी। टोटल थ्री प्रोडक्शन रूल्स आर देयर, राइट, और उससे एक स्ट्रिंग जनरेट हो रही है आई डी प्लस आई डी प्लस आई डी, राइट। अब मुझे ये बताइए जो बीच में आई डी लिखी हुई है, बीच में जो हमने टर्मिनल लिखा हुआ है, मुझे ये बताइए इसमें दोनों तरफ क्या है, ऑपरेटर है, राइट। तो मुझे एक बात बताइए, ये भी प्लस ऑपरेटर है और ये भी प्लस ऑपरेटर है, ये आईडी पहले किस ऑपरेटर के साथ एसोसिएट होगी, ध्यान से सुनिए, मैं आपको समझाने जा रहा हूँ एक ग्रामर एम्बिगियस क्यों होती है, ग्रामर में ऐसे क्या चीज़ें आ जाती हैं जिससे उसमें एम्बिग्यूटी आ जाती है, तो मैं आपको ये समझाने जा रहा हूँ, राइट। तो मुझे बताइए आईडी के दोनों तरफ ऑपरेटर कौन सा है, प्लस, तो क्या ये ऑपरेंड पहले इस प्लस के साथ एसोसिएट होगा,
या फिर इस प्लस के साथ पहले एसोसिएट होगा, हालांकि वो किसी भी प्लस के साथ एसोसिएट हो जाए रिजल्ट सेम आना है, क्योंकि ऑपरेटर क्या है आपका प्लस, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस रिजल्ट में। लेकिन मैंने अभी आपको एक एग्जांपल दिया था आईडी प्लस आईडी इनटू आईडी, उसमें रिजल्ट डिफरेंट आ रहे थे 7 और 9। तो यहाँ पे आप मुझे ये बताइए इस ऑपरेटर की एसोसिएटिविटी क्या है, क्या ये ऑपरेटर लेफ्ट वाले के साथ एसोसिएट होगा, ऑपरेंड की एसोसिएटिविटी क्या है, क्या ये लेफ्ट ऑपरेटर के साथ एसोसिएटिव होगा या राइट ऑपरेटर के साथ एसोसिएटिव होगा। इसको बोलते हैं एसोसिएटिविटी ऑफ अ ऑपरेंड। यदि ये लेफ्ट के साथ होता है, मतलब पहले आईडी प्लस आईडी सॉल्व होता है, तो हम बोलते हैं दिस इज लेफ्ट एसोसिएटिव, राइट। और यदि ये राइट वाले के साथ एसोसिएटिव होता है तो उसको बोलेंगे राइट एसोसिएटिव। तो आईडी क्या है, लेफ्ट एसोसिएटिव है या राइट एसोसिएटिव है? हमारे केस में ये लेफ्ट एसोसिएटिव भी हो रहा है और राइट एसोसिएटिव भी हो रहा है, इसलिए हमें इसके दो पार्ट ट्री मिलते हैं सेम स्ट्रिंग के। इसलिए ये ग्रामर क्या है आपकी, एम्बिगियस ग्रामर। तो एम्बिगियस ग्रामर का पहला कारण क्या होता है, हम एसोसिएटिविटी फाइंड आउट नहीं कर पाते हैं वेदर इट इज लेफ्ट एसोसिएटिव और इट इज राइट एसोसिएटिव। दिस इज द फर्स्ट रीजन ऑफ अ ग्रामर व्हाई इट इज एम्बिगियस। सेकेंड रीजन सुनिए, अगेन मैंने एक स्ट्रिंग लिखी है ID प्लस ID इंटू ID, ये एग्जाम्पल पहले भी दे चुका हूँ लेकिन फिर से देखिए ID प्लस ID इंटू ID। अब मुझे ये बताइए पहले ये प्लस सॉल्व होगा या ये इंटू सॉल्व होगा, राइट। तो इसकी मदद से भी हमारे दो पार्ट्री बन रहे हैं, अच्छे से देखिए सेम स्ट्रिंग के लिए दो पार्ट्री बन रहे हैं इस ग्रामर की मदद से, इसलिए ये ग्रामर भी क्या है एम्बिगियस, राइट। तो एम्बिगिटी का दूसरा थिंग हम डिसाइड नहीं कर पाते, एम्बिगियस ग्रामर का दूसरा रीजन हम डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि ऑपरेटर का प्रेसिडेंस क्या है, कौन सा ऑपरेटर पहले सॉल्व होगा, क्या मल्टीप्लाई पहले सॉल्व होगा या प्लस सॉल्व होगा। दोनों को सॉल्व करने में रिजल्ट अलग अलग आ रहे हैं, पहले यदि हम इसको सॉल्व करते हैं तो कुछ और रिजल्ट आता है, इसको सॉल्व करते हैं तो कुछ और रिजल्ट आता है, राइट। तो सेकेंड कारण होता है एम्बिगियस ग्रामर का, वी आर अनेबल टू डिसाइड द प्रेसिडेंस ऑफ द ऑपरेटर। फर्स्ट कारण क्या था, वी आर अनेबल टू डिसाइड द एसोसिएटिविटी ऑफ अ पर्टिकुलर ऑपरेटर ऑपरेंड। सेकेंड कारण क्या होगा, हम ऑपरेटर्स का प्रेसिडेंस डिसाइड नहीं कर पाते हैं, इसके लिए जो ग्रामर है वो क्या हो जाती है, एम्बिगियस। और उसके कितने पार्ट्री बनते हैं, एक ही ग्रामर के करस्पॉन्डिंग दो पार्ट्री बन के आते हैं, देयरफॉर दैट पर्टिकुलर ग्रामर इज नोन एज व्हाट, एम्बिगियस ग्रामर। तो यहाँ पे आपको समझना होगा कि ग्रामर एम्बिगियस होती है उसके क्या कारण होते हैं। दो कारण मैंने आपको बताए, एक तो होता है हम किसी भी पर्टिकुलर ऑपरेंड की एसोसिएटिविटी फाइंड आउट नहीं कर पाते हैं वेदर इट इज लेफ्ट एसोसिएटिव और राइट एसोसिएटिव। दूसरा कारण होता है हम किसी भी पर्टिकुलर ग्रामर में पर्टिकुलर स्ट्रिंग में ये डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि पहले किस ऑपरेटर को सॉल्व करना है, ऑपरेटर प्रेसिडेंस को डिसाइड नहीं कर पाते, दैट्स व्हाई दैट ग्रामर इज व्हाट, एम्बिगियस ग्रामर। और उस ग्रामर में मोर देन वन पार्ट्री बन जाते हैं, राइट। सो हमें इन दोनों चीज़ों को रिमूव करना होगा, और इन दोनों चीज़ों को रिमूव करने के लिए जो सॉल्यूशन आए वो ध्यान से सुनिए। एसोसिएटिविटी को सॉल्व करने के लिए सॉल्यूशन आया, या तो हम लेफ्ट में चलते चलें या हम राइट में चलते चलें, राइट। तो यदि हम लेफ्ट में चलते चलेंगे तो उसको बोलते हैं लेफ्ट रिकर्सन, यदि हम राइट में चलते चलेंगे तो उसको बोलते हैं राइट रिकर्सन। लेकिन मुझे ये बताइए प्लस के केस में, राइट, हमें क्या चीज़ें सॉल्व करनी होंगी, पहले लेफ्ट टू राइट स्कैन करना है, तो मेरे ख्याल से लेफ्ट में जाना ज़्यादा सही है। ये वाला जो पार्ट्री है दिस इज नॉट वैलिड। देखिए दो में से एक पार्ट्री ही वैलिड होगा, ये बात तो श्योर है। यहाँ इस वाले एग्जांपल को लेते हैं, मेरा कर्सर को ध्यान से देखिए, इसमें एक वैल्यू रख दीजिए, जल्दी रखिए वैल्यू 1 + 2 × 3, राइट। आंसर क्या आएगा, 1 + 2 × 3, दो आंसर आएंगे। यदि हम पहले इसको सॉल्व करेंगे आईडी इंटू आईडी को, तो 3 × 2 = 6 + 1 = 7, किस पार्ट्री से 7 आएगा, सपोज करिए इस पार्ट्री से 7 आ रहा है, राइट। क्यों, क्योंकि कैसे आएगा इस पार्ट्री से 7, इस वाले पार्ट्री से 7 आएगा पहले, राइट। कैसे आएगा, सबसे पहले हम सॉल्व कैसे करेंगे, मल्टीप्लाई को, राइट। तो मल्टीप्लाई को सॉल्व कैसे करेंगे, सॉरी इस पार्ट्री से 7 रिजल्ट आएगा, लेफ्ट वाले पार्ट्री से 7 रिजल्ट आएगा। ई इंटू ई को सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले क्या आएगा, 2 × 3 = 6, 6 + 1 = 7, राइट। तो देखिए ये जो पार्ट्री है ये गलत है इस केस में, इस केस में ये पार्ट्री गलत है, राइट। तो इसमें से दोनों में से एक ही पार्ट्री वैलिड है, लेकिन पार्ट्री कितने आ रहे हैं, दो। देयरफॉर दिस ग्रामर इज व्हाट, एम्बिगियस ग्रामर, राइट। तो ग्रामर के एम्बिगिटी के दो कारण, एक तो हम एसोसिएटिविटी डिफाइन नहीं कर पाते हैं ऑपरेंड की, आईडी किसके साथ एसोसिएट होगा, इस ऑपरेटर के साथ एसोसिएट होगा या इस ऑपरेटर के साथ एसोसिएट होगा। दूसरा, हम ऑपरेटर का प्रेसिडेंस डिसाइड नहीं कर पाते हैं। इन दोनों चीज़ों को हटाने के लिए सबसे पहले हमने एसोसिएटिविटी को सॉल्व करने के लिए दो प्रोसीजर लेके आते हैं, लेफ्ट रिकर्सन एंड राइट रिकर्सन। या तो आप लेफ्ट में जाते जाइए या फिर आप राइट में जाते जाइए। और ऑपरेटर प्रेसिडेंस की प्रॉब्लम को हम दूर करने के लिए दो चीज़ें लेके आते हैं, जिसको हम बोलते हैं लेफ्ट फैक्टरिंग और राइट फैक्टरिंग, राइट। तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं हाउ, व्हाट इज लेफ्ट रिकर्सन एंड व्हाट इज राइट रिकर्सन। एम्बिगियस ग्रामर, राइट, दो वजह से होती है, अगेन आई एम टेलिंग यू, एसोसिएटिविटी की वजह से, ठीक है, क्या वो ऑपरेंड लेफ्ट एसोसिएटिव है या राइट एसोसिएटिव है,
या फिर प्रेसिडेंस डिसाइड ना होने की वजह से, राइट, पहले किस ऑपरेटर को हम सॉल्व करें ये चीज डिसाइड नहीं होती है। तो इन दोनों कारणों को सॉल्व करने के लिए हम पढ़ने जा रहे हैं लेफ्ट रिकर्सन, राइट रिकर्सन एंड लेफ्ट फैक्टरिंग एंड राइट फैक्टरिंग, राइट। सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद लेफ्ट रिकर्सन एंड राइट रिकर्सन, राइट। तो सबसे पहले हम बात कर, ये देखिए, मैंने ध्यान से देखिए, मैंने लेफ्ट रिकर्सन बताया है, यहाँ पे एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, दूसरे डायरेक्शन को छोड़ दीजिए, इसको बोलते हैं लेफ्ट रिकर्सन। और यदि हम एक ही डायरेक्शन में जाएंगे दूसरे डायरेक्शन में, तो लेफ्ट वाले को छोड़ दीजिए, उसको क्या बोला जाता है, राइट रिकर्सन, राइट। तो अब बात आती है व्हाट इज लेफ्ट रिकर्सन एंड राइट रिकर्सन। तो आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा लेफ्ट रिकर्सन एंड राइट रिकर्सन क्या होता है, ठीक है। चलिए ध्यान से देखिए, लेफ्ट रिकर्सन एंड राइट रिकर्सन क्या होता है। रिकर्सन इज ऑफ टू टाइप, वन इज व्हाट लेफ्ट रिकर्सन, अनदर इज व्हाट राइट रिकर्सन। लेफ्ट रिकर्सन को कैसे डिफाइन करते हैं ग्रामर में, देखिए मैंने एक प्रोडक्शन रूल लिखा है, कितने प्रोडक्शन रूल हैं टोटल इस ग्रामर में, दो, ए प्रोड्यूस ए अल्फा, ए प्रोड्यूस बीटा। इस प्रोडक्शन रूल में कितने रूल, इस ग्रामर में कितने रूल हैं, दो, ए प्रोड्यूस अल्फा ए और ए प्रोड्यूस बीटा। सुनिए लेफ्ट रिकर्सन कब माना जाएगा, जब ए को लेफ्ट वेरिएबल जो है उसके इक्वल टू राइट हैंड साइड का पहला लेफ्ट वेरिएबल होता है, तो हम बोलते हैं द ग्रामर इज लेफ्ट रिकर्सिव ग्रामर। ध्यान से देखिए, लेफ्ट वेरिएबल इज इक्वल टू द फर्स्ट लेफ्ट वेरिएबल ऑफ द राइट हैंड साइड, देन इट इज नोन एज व्हाट, लेफ्ट रिकर्सन। ए इंप्लाई ए इंटू अल्फा, इस पर्टिकुलर प्रोडक्शन रूल में लेफ्ट रिकर्सन एग्जिस्ट कर रहा है, दिस इज दिस ग्रामर, देयरफॉर दिस ग्रामर इज नोन एज व्हाट, लेफ्ट रिकर्सिव। जबकि राइट हैंड साइड में देखिए, राइट हैंड साइड में ए इंप्लाई अल्फा ए, राइट, द लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल इज इक्वल टू द राइट मोस्ट वेरिएबल ऑफ अ प्रोडक्शन रूल, देयरफॉर दिस इज नोन एज व्हाट, राइट रिकर्सन, ठीक है। ए इंप्लाई ए अल्फा, लेफ्ट रिकर्सन, ए इंप्लाई अल्फा ए, राइट रिकर्सन। जब भी ग्रामर के किसी भी प्रोडक्शन रूल में ये स्थिति बनती है, तो हम बोलते हैं वेदर इट इज लेफ्ट रिकर्सिव और वेदर इट इज राइट रिकर्सिव। आई होप आपको ये बात मेरी समझ में आ रही हो। दो मिनट का मैं ब्रेक लेता हूँ, पानी पीता हूँ, आप लोग भी पानी पीजिए, फिर समझिए, ठीक है, लेफ्ट रिकर्सन और राइट रिकर्सन क्या होता है। रिकर्सन क्यों यूज कर रहे हैं, एम्बिगस ग्रामर होने का पहला कारण था हम ऑपरेंड की एसोसिएटिविटी पता नहीं कर पाते हैं, वेदर इट इज लेफ्ट एसोसिएटिव और राइट एसोसिएटिव। उसी को रिमूव करने के लिए हम क्या प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, या तो हम लेफ्ट रिकर्सन इंक्लूड करा देते हैं अपनी ग्रामर में, या फिर हम राइट रिकर्सन इंक्लूड करा देते हैं, जिससे वो ग्रामर एम्बिगस ना रहे, राइट। तो लेफ्ट रिकर्सन इंट्रोड्यूस कराएंगे, तो ए इंप्लाई ए अल्फा, मतलब लेफ्ट हैंड साइड का जो वेरिएबल होगा इट्स विल बी इक्वल टू द लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल ऑफ द राइट हैंड साइड, सो ए इंप्लाई ए अल्फा। ये देखिए, लेफ्ट हैंड साइड का वेरिएबल इज इंप्लाई टू लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल ऑफ द लेफ्ट राइट हैंड साइड, ए इंप्लाई ए। और यहाँ पे क्या आ रहा है, राइट हैंड साइड का जो राइट मोस्ट वेरिएबल होगा इट विल बी इक्वल टू द लेफ्ट हैंड वेरिएबल, राइट, ए इंप्लाई अल्फा ए। तो दिस इज राइट मोस्ट रिकर्सन, सॉरी राइट रिकर्सन, एंड दिस इज लेफ्ट रिकर्सन, फाइन, ठीक है। ध्यान से देखिए, ये लेफ्ट रिकर्सन का खासियत होगी कि जो आपका इससे ट्री बनेगा वो लेफ्ट मोस्ट साइड में मूव करता जाएगा, वो राइट साइड में नहीं आएगा, जबकि जो राइट मोस्ट साइड का जो आपका राइट रिकर्सन का जो ट्री बनेगा, पास्ट ट्री जो बनेगा, वो सिर्फ राइट में आता जाएगा। ध्यान से देखिए, ए प्रोड्यूस अल्फा ए, फिर ए प्रोड्यूस अल्फा ए, लेफ्ट में वो रेस्ट्रिक्ट हो जाएगा, और ये कहाँ रेस्ट्रिक्ट हो जाएगा, राइट में रेस्ट्रिक्ट हो जाएगा, राइट। यदि मैं आपसे पूछूं, ये जो ग्रामर का प्रोडक्शन रूल लिखा हुआ है, इससे मुझे किस स्ट्रिंग को जनरेट करने में हेल्प मिल रही है, तो ध्यान से देखिए, ए जनरेट ए अल्फा, राइट, फर्स्ट प्रोडक्शन रूल देखिए, ए जनरेट ए अल्फा, फिर ए जनरेट ए अल्फा, फिर ए जनरेट ए अल्फा, और लास्ट में मैं ये यूज करूं बीटा, तो लास्ट में मैंने क्या यूज कर लिया, बीटा। तो मुझे कुल मिला के इससे जो स्ट्रिंग मिल रही है वो क्या बन रही है, पहला जो उसमें टर्मिनल मिल रहा है वो मिल रहा है बीटा, और फिर बहुत सारे अल्फा मिल रहे हैं, तो मैं बोलूंगा इससे मुझे जो स्ट्रिंग जनरेट हो रही है वो क्या मिल रही है, बीटा अल्फा एस्ट्रिक्ट। मैंने एस्ट्रिक्ट क्यों लगाया है, क्योंकि ये देखिए, ए से डायरेक्ट क्या मिल रहा है, बीटा, तो हो सकता है मुझे एक भी अल्फा ना मिले, ठीक है, तो बीटा फॉलोड बाय जीरो अल्फा और एनी नंबर ऑफ अल्फा, आर यू गेटिंग माय पॉइंट, बीटा फॉलोड बाय जीरो अल्फा, या तो एक भी अल्फा ना मिले, ये देखिए इस वाले प्रोडक्शन रूल से ए इंप्लाय बीटा, डायरेक्ट मुझे क्या मिल रहा है, बीटा, या फिर मुझे क्या मिले, बीटा के बाद एनी नंबर ऑफ अल्फा, ये पर्टिकुलर स्ट्रिंग जनरेट होके आ रही है इस पर्टिकुलर ग्रामर प्रोडक्शन रूल से। मतलब हो क्या रहा है, ध्यान से सुनिए, जब भी हम ए नाम के फंक्शन को कॉल कर रहे हैं, तो सबसे पहले वो ए नाम का फंक्शन अपने आप को रिकर्सिवली कॉल कर रहा है लगातार, उसके बाद कुछ काम हो रहा है विच इज इन टर्म ऑफ अल्फा। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है, ध्यान से देखिए मेरे कर्सर को,
जब भी हमने ए फंक्शन को कॉल किया तो अंदर वापस से कौन सा फंक्शन कॉल हो रहा है, ए। फिर और एनी नंबर ऑफ ए फंक्शन कॉल हो सकते हैं, अपने आप में ये रिकर्सिव कॉल हो रहा है। और बाद में क्या चीज़ परफॉर्म हो रही है, हमारा काम परफॉर्म हो रहा है। तो कहीं ना कहीं जो लेफ्ट रिकर्सन है वो इनफाइनाइट लूप की तरफ जाता जाने की संभावना वहाँ पे बन सकती है। हम एनी नंबर ऑफ ए एक्सप्लोर कर सकते हैं, राइट। ठीक है, काम बाद में हो रहा है, रिकर्सिव प्रोसीजर पहले ही कॉल हो रहा है। लेकिन राइट साइड में देखिए, पहले क्या हो रहा है, काम हो रहा है। पहले ए इम्प्लाय अल्फा, ठीक है, कोई भी पर्टिकुलर फंक्शन, कोई भी पर्टिकुलर जो ऑपरेशन है वो परफॉर्म हो रहा है, उसके बाद रिकर्सिव कॉल हो रहा है ए का, राइट। तो लेफ्ट रिकर्सन कहीं ना कहीं अच्छा नहीं माना जाता है। क्यों? क्योंकि ये एक इनफाइनाइट लूप की तरफ मूव करता है। जबकि राइट रिकर्सन देखिए, पहले आपका क्या हो रहा है, काम हो रहा है, और मतलब एनी नंबर ऑफ अल्फा विल बी देयर, आफ्टर देन बीटा विल बी देयर, ठीक है। मीन्स वॉट इज हैपनिंग राइट नाउ, पहले काम होगा फिर रिकर्सिव प्रोसीजर होगा। ए ए को कॉल कर रहा है, जब भी कोई फंक्शन अपने आप को कॉल करता है उसको रिकर्सन बोलते हैं। लेकिन यहाँ रिकर्सन पहले हो रहा है और यहाँ रिकर्सन बाद में हो रहा है। तो रिकर्सन पहले होना इज़ वेरी डेंजरस, वाई, बिकॉज इनफाइनाइट लूप को ये फॉलो कर सकता है। लेकिन यहाँ पे राइट रिकर्सन इज नॉट दैट मच डेंजरस, ये इनफाइनाइट लूप को फॉलो नहीं कर सकता है। ध्यान से देखिए, ए प्रोड्यूस अल्फा ए, पहले तो अल्फा होंगे फिर बीटा आएगा, राइट। तो देखिए अच्छे ध्यान से देखिए, अल्फा एनी नंबर ऑफ अल्फा मे बी देयर, ठीक है, जीरो अल्फा मे बी देयर। क्यों? ए प्रोड्यूस बीटा, ए डायरेक्टली क्या प्रोड्यूस कर रहा है, बीटा। तो यदि ये बीटा प्रोड्यूस करेगा तो सिर्फ अल्फा कुछ भी नहीं आएगा, तो अल्फा के ऊपर एस्टिक लगाया है, मीन्स जीरो अल्फा भी हो सकते हैं, ठीक है। तो दिस इज नॉन एज व्हाट, लेफ्ट रिकर्सन एंड राइट रिकर्सन। लेफ्ट रिकर्सन वो होता है जब लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल इज इक्वल टू द लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल ऑफ द राइट हैंड साइड। मैंने क्या बोला, लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल ऑफ लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू द लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल ऑफ राइट हैंड साइड, देन इट इज नॉन एज वॉट, लेफ्ट रिकर्सन। वेन द लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल ऑफ लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू द राइट हैंड राइट मोस्ट वेरिएबल ऑफ द राइट हैंड साइड, इट इज नॉन एज वॉट, राइट रिकर्सन। लेफ्ट रिकर्सन इतना खतरनाक होता है, क्यों? क्योंकि उसमें इनफाइनाइट लूप की संभावना होती है। राइट रिकर्सन इतना खतरनाक नहीं होता है क्योंकि उसमें कोई इनफाइनाइट लूप की संभावना नहीं होती है। तो हम ग्रामर को एम्बिगियस को अनएम्बिगियस बनाने के लिए क्या करेंगे, लेफ्ट रिकर्सन को रिमूव करने की कोशिश करेंगे, राइट। वैसे तो लेफ्ट रिकर्सन राइट रिकर्सन दोनों से एसोसिएटिविटी की प्रॉब्लम खत्म हो जाती है, लेकिन लेफ्ट रिकर्सन को इसलिए हटाना पड़ेगा क्योंकि वो इनफाइनाइट लूप को मूव करा देता है। इसीलिए जब भी हम अनएम्बिगियस ग्रामर बनाना चाहते हैं तो हमें लेफ्ट रिकर्सन को एलिमिनेट करना पड़ेगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? आई होप आपको ये सारी बातें समझ में आ रही हैं। एंड नाउ वी आर गोइंग टू लर्न हाउ टू एलिमिनेट द लेफ्ट रिकर्सन, लेफ्ट रिकर्सन को कैसे रिमूव किया जाए, राइट। ध्यान से देखिए, अभी मैंने एक स्ट्रिंग जनरेट करी थी, बीटा अल्फा स्ट्रिंग, और ये लेफ्ट रिकर्सन के कारण जनरेट हुई थी। क्या मैं इसी स्ट्रिंग के लिए, इस ग्रामर का जो मैंने अभी आपको ग्रामर दी थी, इस ग्रामर का क्या मैं इसका नॉन अनएम्बिगियस ग्रामर बना सकता हूँ? यस, बिल्कुल बना सकता हूँ। क्या मैं इसको राइट रिकर्सन के थ्रू जनरेट कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ। ये देखिए, ए इम्प्लाय ए अल्फा ऑब्लिक बीटा, इसमें क्या था, लेफ्ट रिकर्सन। मुझे इसी के करस्पॉन्डिंग एक ग्रामर जनरेट करनी है जो सेम स्ट्रिंग प्रोड्यूस करे लेकिन उसमें लेफ्ट रिकर्सन ना हो। सो वी आर गोइंग टू एलिमिनेट, ध्यान से मेरे कर्सर को देखिए, वी आर गोइंग टू एलिमिनेट दिस पर्टिकुलर लेफ्ट रिकर्सन फ्रॉम दिस प्रोडक्शन रूल एंड वी आर गोइंग टू डेवलप इक्विवेलेंट ग्रामर विच प्रोड्यूस द सेम स्ट्रिंग बट विच इज नॉट लेफ्ट रिकर्सिव। तो इसको रिकर्सिव, लेफ्ट रिकर्सन को हटाने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ से स्टार्ट करूँगा। ये जो स्ट्रिंग जनरेट हुई, क्या स्ट्रिंग बोलती है बताइए? सबसे पहले फर्स्ट टर्मिनल क्या आएगा हमेशा, बीटा, उसके बाद एनी नंबर ऑफ अल्फा, राइट। तो मैंने क्या किया, एक स्टार्टिंग वेरिएबल लिया कैपिटल ए, और कैपिटल ए क्या प्रोड्यूस करा देगा, बीटा अल्फा एस्ट्रिक्ट। क्या ये ग्रामर बन चुकी है? नो, कभी भी ग्रामर में एस्ट्रिक्ट नहीं आता है, ठीक है। ग्रामर में चार चीजें होती है, वी टी पी एस, वेरिएबल, टर्मिनल, प्रोडक्शन रूल एंड स्टार्टिंग वेरिएबल। उसमें ऐसे स्ट्रिक नाम की कोई भी चीज़ नहीं होती है जो ऊपर लगी होती है, राइट। तो दिस इज नॉट अ ग्रामर। तो इसको ग्रामर में कन्वर्ट करने के लिए मैंने क्या किया, ए इम्प्लाय बीटा अल्फा डेस। तो अल्फा डेस का मतलब, अल्फा स्ट्रिक्ट का मतलब क्या है, एनी नंबर ऑफ अल्फा। तो हम क्या करेंगे, इसकी जगह एक और नया वेरिएबल इंट्रोड्यूस कराएंगे, ए इम्प्लाय बीटा ए डैश। क्या लिखा मैंने, ए इम्प्लाय बीटा ए डैश, वेयर ए डैश इज इक्वल टू द अल्फा स्ट्रिक्ट, राइट। तो मैंने क्या लिखा अगली लाइन में, एक और वेरिएबल मैंने प्रोडक्शन बढ़ाया, ए डैश इम्प्लाय एप्सिलॉन, मतलब एक भी अल्फा ना हो तो इट प्रोड्यूस एप्सिलॉन। देखिए अल्फा स्ट्रिक्ट का मतलब होता है जीरो अल्फा, वन अल्फा, टू अल्फा, इनफाइनाइट अल्फा, राइट। तो यदि एक भी अल्फा नहीं होंगे, जीरो अल्फा होंगे, तो ए डैश क्या प्रोड्यूस करेगा, एप्सिलॉन, मतलब सिर्फ ए इम्प्लाय क्या आ जाएगा, बीटा। लेकिन यदि
ये एक भी अल्फा प्रोड्यूस कर रहा है तो उसके लिए मैंने क्या प्रोडक्शन रूल बनाया है, ध्यान से देखिए, ए डैश इम्प्लाई अल्फा मिनिमम वन अल्फा, और उसके बाद ए डैश, ए डैश अपने आप को खुद से कॉल कर रहा है, मतलब एनी नंबर ऑफ अल्फा, राइट। तो दिस इज नॉन एज वॉट राइट मोस्ट सॉरी राइट रिकर्सिव, ठीक है, दिस वॉज लेफ्ट रिकर्सिव। इसी की मैंने एक इक्विवेलेंट ग्रामर बनाई ये तीन प्रोडक्शन रूल के साथ, सॉरी दो प्रोडक्शन रूल के साथ, और ये कैसी है, राइट रिकर्सिव है, ये लेफ्ट रिकर्सिव नहीं है। ध्यान से देखिए कहाँ है राइट रिकर्सन, क्या आप मुझे बता सकते हैं इन दोनों प्रोडक्शन रूल में आपको राइट रिकर्सन कहाँ दिख रहा है? ये देखिए, ए डैश इम्प्लाय, ए डैश इम्प्लाय अल्फा ऑब्लिक अल्फा ए डैश, ये देखिए ये राइट रिकर्सन है। वेन द लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल इज इक्विवेलेंट टू द राइट मोस्ट वेरिएबल इन द राइट हैंड साइड, देन इट इज नॉन एज वॉट राइट रिकर्सिव। तो मैंने इस ग्रामर का, ये जो ग्रामर आपको दिख रही है, इसका क्या बना दिया मैंने, राइट रिकर्सिव वर्जन बना दिया, जो कि आपके स्क्रीन पर आपको दिख रहा है। ये भी सेम स्ट्रिंग प्रोड्यूस करेगा बीटा अल्फा डैश, लेकिन ये लेफ्ट रिकर्सन था और ये राइट रिकर्सन। लेफ्ट रिकर्सन इसलिए अच्छा नहीं माना गया है क्योंकि वो इनफाइनाइट लूप को प्रोसीड करता है, जबकि राइट रिकर्सन इनफाइनाइट लूप को प्रोसीड नहीं करता है, इसलिए मुझे लेफ्ट रिकर्सन को हटाना पड़ेगा और चेक करना पड़ेगा कि मेरी ग्रामर में लेफ्ट रिकर्सन है या नहीं, और उसको लेफ्ट रिकर्सन को एलिमिनेट करने के बाद उससे क्या बनाना पड़ेगा, राइट रिकर्सिव। अब जो चीज़ मैंने यहाँ पे मेंशन की है इन अ स्क्वायर ब्रैकेट, प्लीज़ उसको आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। ये जो मैंने यहाँ पे मेंशन की है, जहाँ मेरा कर्सर मूव कर रहा है, ये जो फॉर्मूला है, ये आप फॉर्मूला आपको थ्रू आउट द लाइफ काम आने वाला है। किस चीज़ के लिए, लेफ्ट रिकर्सन को रिमूव करने के लिए। लेफ्ट रिकर्सन क्यों रिमूव करेंगे, क्योंकि वो इनफाइनाइट लूप को बिलोंग करने लगता है। तो अब अच्छे से देखिए, लेफ्ट रिकर्सन को हटाने का मैं कुछ आपको एग्जाम्पल देता हूँ कि कैसे लेफ्ट रिकर्सन हटा सकते हैं। आपके सामने मेरे एक ग्रामर दिख रही होगी स्क्रीन पर, आप ध्यान से मेरे कर्सर को देखिए, इस ग्रामर में क्या प्रोडक्शन रूल लिखे हुए हैं, एस इम्प्लाय एस जीरो एस वन एस ऑब्लिक जीरो वन। सबसे पहले तो ये बताइए इस ग्रामर में वेरिएबल क्या क्या है, कैपिटल एस वेरिएबल है और कोई वेरिएबल नहीं है, जो भी लेटर कैपिटल में लिखे होते हैं वो वेरिएबल होते हैं। टर्मिनल क्या क्या होते हैं, वेरिएबल को छोड़ दीजिए, बाकी सब चीज़ें क्या होती हैं, टर्मिनल। क्या क्या टर्मिनल हैं, जीरो और वन, दो टर्मिनल हैं, राइट। क्या इसमें लेफ्ट रिकर्सन है, क्या इस ग्रामर में लेफ्ट रिकर्सन है, ध्यान से देखिए, एस इम्प्लाय एस, यस लेफ्ट रिकर्सन है। कैसे पता किया मैंने, लेफ्ट हैंड साइड में, ठीक है, जो वेरिएबल है क्या वो राइट हैंड साइड के लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल के इक्वल है, यस राइट हैंड साइड के लेफ्ट मोस्ट वेरिएबल के इक्वल है, देयरफॉर देयर इज अ लेफ्ट रिकर्सन, ठीक है। इसको मुझे रिमूव करना है, रिमूव करने के लिए ये चीज को एक फॉर्मूला बना लीजिए, ए इम्प्लाय बीटा ए डैश, ए डैश इम्प्लाय अल्फा अल्फा ए डैश, राइट। चलिए इस फॉर्मूले की मदद से अपन फाइंड आउट करेंगे कि लेफ्ट रिकर्सन कैसे हो रहा है रिमूव, ठीक है। चलिए सबसे पहले मुझे ये बताइए, पहले तो इसमें लेफ्ट रिकर्सन के लिए जो हमने ऑलरेडी एक स्टैंडर्ड टर्म लिखा हुआ है, ए इम्प्लाय ए अल्फा एंड बीटा, उसके इक्विवेलेंट इसको करा दीजिए, ए इम्प्लाय ए, ठीक है, और इस चीज को मान लीजिए अल्फा, पूरी चीज को क्या मान लीजिए, अल्फा, और राइट हैंड साइड में जो ऑब्लिक लगा के लिखा हुआ है उसको क्या मान लीजिए, बीटा, ठीक है। ध्यान से देखिए, मैंने आपको सबसे पहले एक ये वाला मेरा कर्सर जहां मूव कर रहा है वहां ध्यान दीजिए, ये लेफ्ट रिकर्सिव ग्रामर बताई थी या नहीं, इसमें लेफ्ट रिकर्सन हो रहा था, इसी को इससे कंपेयर कराइए, किससे, जो आपकी गिवन ग्रामर है। तो ध्यान से देखिए, गिवन ग्रामर क्या है आपकी, एस प्रोड्यूस एस जीरो एस वन एस जीरो वन, इसको मैंने किसके इक्विवेलेंट करार दिया, ए इम्प्लाय ए अल्फा बीटा, ठीक है। जहां पे लेफ्ट रिकर्सन हो रहा है उसको कैपिटल ए बताइए, बाकी सब चीजों को अल्फा मान लीजिए, ऑब्लिक के बाद जो लिखा है उसको बीटा मान लीजिए। क्या ये इसकी इक्विवेलेंट हो गई, तो ए में क्या हो गया एस, अल्फा में क्या हो गया जीरो एस वन एस, बीटा में क्या हो गया जीरो वन। अब इस फॉर्मूले पे जाइए, सबसे पहले ए प्रोड्यूस बीटा ए डैश, तो बीटा क्या है आपका जीरो वन, तो एस प्रोड्यूस ए प्रोड्यूस मतलब एस प्रोड्यूस, ठीक है, बीटा, बीटा क्या है आपका जीरो वन, और फिर ए डैश, यहाँ ध्यान से देखिए इस फॉर्मूले में ए डैश, ए डैश क्या है आपका, ध्यान से देखें आप, ए डैश क्या है, ए डैश इज नथिंग, ए को ऊपर डैश लगा दीजिए, तो ए क्या है एस, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा एस डैश, तो एस प्रोड्यूस जीरो वन एस डैश विद द हेल्प ऑफ दिस लाइन, राइट। उसके बाद एस डैश को एक्सप्लोर करिए, एक नया वेरिएबल बनाया मैंने एस डैश, उसको एक्सप्लोर कैसे करेंगे, इस फॉर्मूले की मदद से। सबसे पहले क्या आएगा एप्सिलॉन, एप्सिलॉन, फिर आएगा ऑब्लिक, ऑब्लिक, फिर आएगा अल्फा, अल्फा की वैल्यू क्या है जीरो एस वन एस, जीरो एस वन एस, फिर क्या आएगा ए डैश, ए डैश की जगह हमारा क्या है एस डैश। दिस ग्रामर इज इक्विवेलेंट टू दिस ग्रामर, बट दिस इज नॉट हैविंग लेफ्ट रिकर्सन। क्या आपको मेरी बात समझ में आई, कैसे लेफ्ट रिकर्सन को रिमूव करना है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फिनोमेना जो आपको ध्यान रखना है, हाउ टू एलिमिनेट द लेफ्ट रिकर्सन, व्हाई टू एलिमिनेट लेफ्ट रिकर्सन, बिकॉज लेफ्ट रिकर्सन लीड्स टू द इनफाइनाइट लूप,
राइट right? तो लेफ्ट रिकर्सन अच्छी बात है, क्यों? क्योंकि हमें अपने ग्रामर को एसोसिएटिव बनाना है, या तो हमें लेफ्ट एसोसिएटिव बनाना है या राइट एसोसिएटिव बनाना है। लेफ्ट एसोसिएटिव बनाना है तो लेफ्ट रिकर्सन इंक्लूड करा दीजिए, राइट एसोसिएटिव बनाना है तो राइट रिकर्सन इंक्लूड करा दीजिए। लेकिन लेफ्ट रिकर्सन किसको प्रोसीड कर जाता है, लेफ्ट रिकर्सन प्रोसीड कर जाता है किसको, किसको, जल्दी से बताइए, ध्यान दीजिए। लेफ्ट रिकर्सन से हमें क्या होता है, इनफाइनाइट लूप मिलता है, देयरफॉर हमें राइट रिकर्सन में कन्वर्ट करना होता है। राइट रिकर्सन में कैसे कन्वर्ट करेंगे हम ग्रामर को, यूजिंग दिस फॉर्मूला। ये फॉर्मूला आप अपने दिमाग में बिठा लीजिए, लेफ्ट रिकर्सन को राइट रिकर्सन में कन्वर्ट करने का सबसे बेस्ट फॉर्मूला है। मैंने और भी आपको एग्जाम्पल यहाँ पे लिखे हुए हैं, ध्यान से देखिए। एस प्रोड्यूस एल स्मॉल ब्रैकेट एल क्लोज ब्रैकेट प्रॉब्लिक एक्स, ये देखिए दो प्रोडक्शन मैंने लिखे हैं, क्या इसमें लेफ्ट रिकर्सन प्रोड्यूस है? यस। इस वाले में तो कहीं लेफ्ट रिकर्सन नहीं है जहां मेरा कर्सर मूव कर रहा है, लेकिन सेकंड प्रोडक्शन रूल देखिए, एल इम्प्लाय एल एस, यस दिस इज लेफ्ट रिकर्सन। इसको ध्यान से ए अल्फा बीटा फॉर्म में लिखिए, ए प्रोड्यूस ए अल्फा ऑब्लिक बीटा, और इस फॉर्मूले का यूज करके वापस से इसको किस में कन्वर्ट कर दीजिए, राइट रिकर्सिव ग्रामर में, राइट। जब हमारे पास ढेर सारे प्रोडक्शन रूल्स आ जाते हैं ऐसे, तो उसके लिए भी मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिखा हुआ है। ये सब चीज़ें ऑलरेडी मैं आपको क्लास में पढ़ा चुका हूँ, फिर भी आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ मुझसे आप कमेंट बॉक्स में, कमेंट में मेंशन करके मुझे किसी भी टाइम पूछ सकते हैं, मैं आपको बताने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। तो लेफ्ट रिकर्सन को हमने हटाना सीख लिया। लेफ्ट रिकर्सन क्यों हटाया था हमने, क्योंकि ये इनफाइनाइट लूप को मूव कर रहा था। लेकिन लेफ्ट रिकर्सन आया क्यों था, क्योंकि हमारी जो ग्रामर थी वो एम्बिगियस से अनएम्बिगियस बनाने के लिए, एम्बिगियस ग्रामर दो तरीके से बनती थी, क्यों? क्योंकि एसोसिएटिविटी डिफाइन नहीं हो पाती थी, उसके लिए हमने रिकर्सन इंक्लूड किया था, ठीक है। तो आई थिंक आपको अभी तक जो मैंने पढ़ाया है, ठीक है, तो अभी तक मैंने आपको दो चीज़ें पढ़ाई हैं, लेक्सिकल एनालाइजर पढ़ाया है और सिंटेक्स एनालाइजर पढ़ाया है। सिंटेक्स एनालाइजर में क्या होता है, स्ट्रीम ऑफ टोकन्स इनपुट में जाती है, साथ में एक और चीज़ इनपुट बन के जाती है, ग्रामर। उस ग्रामर के ऊपर हम इतना सारा डिस्कशन कर रहे हैं। ग्रामर मैंने आपको दो टाइप की बताई, एम्बिगियस ग्रामर, अनएम्बिगियस ग्रामर। एम्बिगियस ग्रामर क्या होती है, वो ग्रामर जिसमें एक ही ग्रामर मोर देन वन पार्स ट्री जनरेट करती है किसी पर्टिकुलर स्ट्रिंग के लिए। इफ़ एनी ग्रामर प्रोड्यूस मोर देन वन पार्स ट्री फॉर एनी पर्टिकुलर गिवन स्ट्रिंग देन इट इज नॉन एज व्हाट, एम्बिगियस ग्रामर। ये बिल्कुल अच्छी नहीं मानी जाती है, क्यों? क्योंकि इससे दो डिफरेंट रिजल्ट आते हैं। तो एम्बिगियस ग्रामर बताई और अनएम्बिगियस ग्रामर बताई, ठीक है। उसके बाद मैंने ग्रामर के दो और टाइप बताए आपको, लेफ्ट रिकर्सिव एंड राइट रिकर्सिव। लेफ्ट रिकर्सिव ग्रामर कब होगी, जब उसमें लेफ्ट रिकर्सन होगा। लेफ्ट रिकर्सन क्यों अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि वो इनफाइनाइट लूप को प्रोसीड करता है। राइट रिकर्सन क्यों अच्छा माना जाता है, क्योंकि इसमें कोई भी इनफाइनाइट लूप नहीं होता है। तो लेफ्ट रिकर्सिव ग्रामर भी बताई और राइट रिकर्सिव ग्रामर बताई, ठीक है। एक और टाइप बच रहा है, डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर एंड नॉन डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर। अब बात करते हैं डिटर्मिनिस्टिक और नॉन डिटर्मिनिस्टिक क्या होती है, राइट। तो अभी तक मैंने आपको ग्रामर के तीन टाइप बता दिए, फाइन। क्या क्या बताया, एम्बिगियस अनएम्बिगियस, लेफ्ट रिकर्सिव नॉन रिकर्सिव राइट रिकर्सिव एंड डिटर्मिनिस्टिक एंड नॉन डिटर्मिनिस्टिक। चलिए एक लास्ट चीज़ और बचती है, जल्दी से देख लेते हैं, व्हाट इज डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर, व्हाट इज अनडिटर्मिनिस्टिक ग्रामर। ये बताइए, क्या मेरे सामने जो प्रोडक्शन लिखा हुआ है, टोटल कितने रूल्स लिखे हैं, तीन। ए इम्प्लाय अल्फा बीटा, मतलब ए प्रोड्यूस करता है अल्फा बीटा वन, ए प्रोड्यूस करता है अल्फा बीटा टू, ए प्रोड्यूस करता है अल्फा बीटा थ्री। अब मुझे बताइए, जब मुझे ए से अल्फा बीटा थ्री ड्राइव कराना है, ए से क्या ड्राइव कराना है, अल्फा बीटा थ्री, तीनों में देखिए सबसे पहला जो लेटर है वो सेम है, पहला जो टर्मिनल है वो सेम है, क्या है तीनों में, अल्फा अल्फा अल्फा। तो ए से मैंने प्रोड्यूस कराया अल्फा, अब अल्फा के बाद बीटा वन भी आ सकता है, बीटा टू भी आ सकता है, बीटा थ्री भी आ सकता है, मुझे प्रोड्यूस क्या कराना है, बीटा थ्री। लेकिन मुझे कैसे पता चलेगा कि थर्ड प्रोडक्शन रूल का यूज करके ही बीटा थ्री मिल रहा है, मैं तो इसका भी यूज कर सकता हूं, क्योंकि अल्फा है पहला लेटर, इसका अल्फा है, इसका भी अल्फा है, इसका भी अल्फा है। तो मैंने सबसे पहले ए से क्या प्रोड्यूस कराया, अल्फा, और मैंने बिना देखे पहले क्या देखा, बीटा वन। क्या मैं बीटा वन से बीटा थ्री पे जा सकता हूँ कहीं, क्या कोई और प्रोडक्शन रूल इसमें ऐसा कहीं लिखा हुआ है, नो। तो मुझे बैक ट्रैक करना पड़ेगा, राइट। फिर बैक ट्रैक करके वापस आया मैं, फिर मैंने सेकंड रूल का यूज किया। सेकंड रूल क्या बोलता है, ए इम्प्लाय अल्फा बीटा टू, राइट। क्या मैं बीटा टू से बीटा थ्री प्रोड्यूस कर सकता हूँ, नो। तो मुझे अल्फा बीटा थ्री चाहिए, लेकिन अभी तक नहीं मिल रहा है, तो मैं वापस क्या कर रहा हूँ, बैक ट्रैक। ये जो बैक ट्रैकिंग हो रही है बार बार, इसमें मेरी बहुत सारी मेमोरी भी वेस्ट हो रही है, एज वेल एज टाइम भी वेस्ट हो रहा है। इसको बोलते हैं नॉन डिटर्मिनिज्म, राइट। दिस इज नॉन डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर, फाइन। मुझे कुछ ऐसा बनाना है कि मैं ए से डायरेक्ट कहाँ पे पहुँच जाऊँ, अल्फा बीटा थ्री में, विदाउट गिविंग एनी बैक ट्रैकिंग। आर यू गेटिंग माई पॉइंट, दिस इज नॉन एज व्हाट, डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर और नॉन डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर। ये आपको मेरी बात समझ में आ रही है, ये बैक ट्रैकिंग की जो कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ा रही है बैक ट्रैकिंग, इसको मुझे रिमूव करना है, इसलिए मैं इसमें एक नई चीज़ यूज करता हूँ। अभी तक मैंने सीखा था लेफ्ट रिकर्सन को रिमूव करना विद द हेल्प ऑफ एक फॉर्मूला, राइट। अब मैं सिखाने जा रहा हूँ कैसे लेफ्ट फैक्टरिंग यूज करनी है नॉन डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर को डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर में
कन्वर्ट करने के लिए. इट इज नॉन एज वॉट लेफ्ट फैक्टरिंग. ठीक है, तो जैसे लेफ्ट फैक्टरिंग जो होती है, लेफ्ट फैक्टरिंग के लिए एक फॉर्मूला मैंने आपको यहाँ बना के दिया हुआ है. जब भी आपको लेफ्ट फैक्टरिंग रिमूव करनी है तो आप करिए ए इम्प्लाय अल्फा ए डेस और ए डेस प्रोड्यूस बीटा वन बीटा टू बीटा थ्री. ध्यान से देखिए, ए इम्प्लाय अल्फा ए डैस एंड ए डेस प्रोड्यूस बीटा वन बीटा टू बीटा थ्री. ए से बोलिए कि ए क्या जनरेट करे, अल्फा ए डैश. ठीक है, ना कि बीटा वन बीटा टू बीटा थ्री डायरेक्ट जनरेट ना करे, बल्कि ए से क्या जनरेट कराइए, अल्फा ए डैश, और ए डैश से क्या जनरेट कराइए, बीटा वन बीटा टू बीटा थ्री. दिस इज द फॉर्मूला फॉर लेफ्ट फैक्टरिंग. ठीक है, तो लेफ्ट फैक्टरिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इन ऑर्डर टू कन्वर्ट नॉन डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर इंटू डिटर्मिनिस्टिक ग्रामर. मैंने आपको इसका बहुत सारे एग्जाम्पल दूंगा. ठीक है, और अगले एग्जाम्पल से हम स्टार्ट करेंगे. ठीक है, जो भी हमारी लेफ्ट फैक्टरिंग के हम ढेर सारे एग्जाम्पल पढ़ेंगे, कब, जब हम आपको पार्सिंग टेक्निक पढ़ा रहे होंगे. राइट, क्योंकि पार्सिंग टेक्निक में कई सारी पार्सिंग टेक्निक ऐसी होती हैं जिसमें लेफ्ट रिकर्सन भी नहीं होता है और जिसमें लेफ्ट फैक्टरिंग भी परफॉर्म करनी होती है. राइट, तो हम जब वो पढ़ाएंगे तब आपको इसके ढेर सारे एग्जाम्पल देंगे. फिलहाल के लिए आप सिर्फ ये फॉर्मूला याद रख लीजिए कि कैसे लेफ्ट फैक्टरिंग परफॉर्म करनी होती है. ठीक है, तो इस प्रकार से हमारा सिंटेक्स एनालाइजर का जो बेसिक पार्ट था वो खत्म हो चुका है. अब हम पढ़ने जाएंगे पार्सर्स, अब हम पढ़ने जाएंगे डिफरेंट पार्सिंग टेक्निक जो सिंटेक्स एनालाइजर में यूज होती हैं इन ऑर्डर टू जनरेट पार्स ट्री. पार्स ट्री किसका बनेगा, स्ट्रीम ऑफ टोकन्स का. स्ट्रीम ऑफ टोकन्स किससे जनरेट हुए हैं, लेक्सिकल एनालाइजर से. लेक्सिकल एनालाइजर में इनपुट क्या गया था, हाई लेवल लैंग्वेज. राइट, तो सिंटेक्स एनालाइजर से हमें क्या मिलने वाला है, पार्स ट्री. उसमें हम डिफरेंट पार्सिंग टेक्निक यूज करते हैं, वो पार्सिंग टेक्निक की मदद से हम क्या करेंगे, पार्स ट्री जनरेट करेंगे और वो पार्स ट्री बन के जाएंगे इंटरमीडिएट कोड में, सॉरी सिमेंटिक एनालिसिस में एज ए इनपुट. इन आउटपुट में क्या मिलेगा सिमेंटिक एनालाइजर के, पार्स ट्री विद सिमेंटिकली वेरीफाइड पार्स ट्री. राइट, उसके बाद क्या मिलेगा हमें, इंटरमीडिएट कोड में जाएंगे तो थ्री एड्रेस कोड मिलेगा, थ्री एड्रेस कोड कोड ऑप्टिमाइजेशन में जाएगा, कोड ऑप्टिमाइजेशन से ऑप्टिमाइज्ड कोड मिलेगा, मशीन कोड जनरेट होकर आएगा, तब जाके मेरा कंपाइलर का जो काम है वो पूरा हो पाएगा. आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई हैं. फ्रॉम द नेक्स्ट क्लास ऑनवर्ड वी विल स्टार्ट विद पार्सिंग टेक्निक्स, वी विल यूज डिफरेंट पार्सर्स. राइट, एंड वी विल बाइंड अप द सिंटेक्स एनालिसिस विद द हेल्प ऑफ दीज पार्सिंग टेक्निक्स. सो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया हो, पसंद आया हो. प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और प्लीज़ अपने दोस्तों को ये चीज़ फॉरवर्ड करिए. इन केस यदि किसी को कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना डाउट मेंशन करना ना भूलें. थैंक यू सो मच.